بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. حاضرین گرامی، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے بلا طلب اور بلا استحقاق یہ دین حنیف اپنی سب سے بڑی نعمت، اپنی رحمان صفت کا عظیم ترین مظہر بنا کر ہمیں عطا کیا ہے. ہم میں سے کسی نے کوئی یاد نہیں ہے کسی کو کہ ہمارے والدین نے یا ہم میں سے کسی نے اللہ کے حضور ایک اپلیکیشن دی ہو، درخواست دی ہو کہ اللہ ہمیں مسلمان گھرانوں میں پیدا فرمائیے. اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے ہمیں کسی کافر مشرک کے گھر پیدا کر دیا جاتا، کسی یہودی عیسائی کے گھر پیدا کر دیا جاتا، اس زمانے میں جب عام طور پر مسلمانوں میں دعوت کے سلسلے میں حق تلفی پائی جاتی ہے اور دعوت کا حق ادا کرنا تو دوسری بات ہے، اسلام کے تعارف کرانے کے سلسلے میں بھی کچھ ذرا بیداری نہیں پائی جاتی ہے، تو ہم لوگ کفر شرک پر اسی کو مذہب اور دھرم سمجھ کر زندگی گزار دیتے، اور اس حال میں کفر و شرک پر موت آ جاتی. خدا ذرا تصور کیجئے کیسے رونگٹے کپ کپی چھٹ جاتی ہے، حال خراب ہو جاتا ہے واقعی، کہ اگر خدا نہ خواستہ اس حال میں مر جاتے ہم کفر و شرک کا ایمان کے محروم، تو کہاں جاتے؟ یہیں سے جلائے جاتے ہمیشہ ہمیشہ کے دوزخ میں جاتے، اور ہمارے بعد والے دعوتیں کرتے کہ ہمارے ابا جی کا پتا جی کا سورگواس ہو گیا. سورگواس سمجھتے، نرک واس کو سورگواس سمجھتے. یہ ہوتا، سوچئے کبھی کہ اللہ تعالیٰ، ہمارے یہاں پرانا مذہب سمجھا جاتا ہے جینی، جین مذہب، کسی جینی کے گھر میں ہم میں سے کسی کو پیدا کر دیتے اور ہم خاص اس مذہب پر ترقی کرتے، مقتدا بن جاتے، جینی منی بن جاتے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں ایمان عطا نہ کیا ہوتا تو ہماری حیا اور شرم اتار دی جاتی، کپڑے اتار دیے جاتے، اور بے شرمی بے حیائی میں کیسی ذلت کی زندگی گزارتے. آپ ذرا سوچیں، اللہ نے اپنا فضل فرم کر یہ دین اللہ نے اپنے فضل سے ہمیں عطا فرمایا. ایسا پیارا دین ہے اور ایسی بڑی نعمت ہے کہ دین کو مکمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے واسطے سے احسان جتایا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کیا تو اپنی نعمتوں کا اتمام کر دیا، اپنی نعمتیں تمام کر دی ہم نے. اس دین کو مکمل کر کے آخری درجے کی نعمت اپنے بندوں پر نازل، اور رضیت لکم الاسلام دینا، اسلام کو تمہارے لیے دین کے طور پر میں نے منتخب اور پسند کیا. اللہ نے پسند کر کے منتخب فرما کر یہ دین ہمیں دیا، اللہ کا پسندیدہ دین. اللہ تعالیٰ ہمارے پیدا کرنے والے ہیں، وہ رب بھی ہیں، پالنہار بھی ہیں، وہ رحمان بھی ہیں، رحیم بھی ہیں. 70 ماؤں سے مامتا، زیادہ مامتا رکھنے، 70 ماؤں کا لفظ، چونکہ عربی میں 70 کا لفظ آتا ہے اس لیے ہم اردو میں بھی ترجمہ کرتے ہیں. 70 ماؤں، 70 کا لفظ جب آتا ہے تو لا تعداد زیادتی کے لیے آتا ہے، ورنہ 70 ارب ماؤں کو جو مامتا دی ہے وہ اللہ کی رحمت کے سمندر کا ایک قطرہ ہے جو بانٹ دیا ہے. ساری مائیں اپنے بچوں سے وہ ایسے محبت اور ایسی رحمت کرنے والے رب، اور وہ ہمارے پالنہار ہیں، ہمارے خالق ہیں. اللہ یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، پیدا کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا کہ ہم نے اپنے مشین کو کیسا بنایا، اس کی کیا ضرورتیں ہیں، کیا چیز اس کو بنا دے گی، کیا چیز کو سوار دے گی، کیا چیز کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے، کیا چیز اس سے کم درجے ضروری ہے، کیا چیز کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے، کیا چیز کے لیے اس سے کم درجے نقصان دہ ہے، کس چیزوں میں اس کو آزاد کیا جائے، کن چیزوں میں اس کو پابند کیا جائے، یہ سب اللہ سے زیادہ ہمارے مزاج نیچر کو کوئی نہیں جانتا. اس فطرت کا اور ہماری ضرورتوں کا اور ہماری دنیا اور آخرت کے بناؤ اور کامیابی کی ضرورت کا لحاظ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ دین حنیف ہمیں عطا فرمایا.
महज हम पर फर्ज फरमा के, अल्लाह को हमारे दीन की जरूरत नहीं है, सारी दुनिया के लोग बददीन हो जाए, अल्लाह की जात शान कोई घटने वाली, सारी दुनिया के लोग नबी और रसूल बन जाए, अल्लाह की शान बढ़ने वाली नहीं, अल्लाह की जात तो बेनियाज है, हमारे ऊपर फर्ज फरमा कर ये दीन मुंतखब फरमाए अल्लाह ताला। अल्लाह ताला खूब जानते हैं कि हमने इंसान की को जो है कि नेचर ये बनाई है, जब किसी उसके उसको अल्लाह ताला की हमने ये नेचर बनाई है और तबीयत और फितरत बनाई है कि अगर एक साथ सारी पाबंदियां इस पर आयद कर दी जाएं तो ये उकता जाता है, एक साथ पाबंदी लगे, ज्यादा पाबंदियां लगाई जाए तो अल्लाह की रहमत के कुर्बान के कुरान मजीद पूरा लोहे महफूज पर पूरा का पूरा लिखा हुआ था इसी तरतीब से जो हमारी तरतीब है, लेकिन अल्लाह ताला ने 23 साल 4 माह में अपने नबी पर तरतीब और तरतीब के साथ कुरान मजीद नाजिल किया, पहले एक हुक्म नाफिज किया, फिर उसके बाद दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, इस तरह जो जरूरत होती गई भेजते गए, आकाम नाफिज करते गए। ये तरतीब, ये तदरीज और तरतीब भी अल्लाह की पसंदीदा है, मुंतखब, जो अल्लाह ने जरूरत समझ कर इंसान की जरूरत का और इसका मिजाज का और इसके तकाजों का लिहाज करते हुए अल्लाह ताला ने तय फरमाई, और ये तरतीब भी अल्लाह की तरफ से मुंतखब शुदा, ऐसा नहीं अल्लाह के नबी ने कहा फलां सूरत भेज दीजिए, अल्लाह पहले सूरह रहमान नाजिल कर दीजिए, सूरह आला नाजिल फरमा दीजिए, अब उसके बाद सूरह फलां मुदस्सिर नाजिल फरमा दीजिए, उसके बाद ये सूरत नाजिल फरमा दीजिए, ऐसा नहीं, अल्लाह के नबी ने कोई फरमाइश नहीं की कि अल्लाह कुरान का फलां हिस्सा चाहिए हमें, हमारे फॉलोअर्स मांग रहे हैं, उम्मतियों की जरूरत है, जरा ऐसा मांग रहे हैं, ये होता ऐसा कोई नहीं है, बल्कि ये तरतीब और ये तदरीज भी अल्लाह की तरफ से मुंतखब और पसंदीदा। उस तरतीब और तदरीज में जो हम देखते हैं तो सबसे पहली आयतें जो नाजिल हुई क्या हुई, इकरा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक खलकल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लम बिल कलम अल्लम अल इंसान मा लम यअलम, पढ़ो, यहां से शुरू होता है दीन, सोती हुई इंसानियत को जो जाहिलियत ज़दा थी उस जाहिलियत के अंधेरे से निकालने के लिए अल्लाह ताला ने आवाज लगाई अपने नबी के वास्ते से, हीरा से खटका दबाया, सुई दबाया, वो क्या था, इकरा, पढ़ो, इसलिए कि इंसान की नेचर फितरत को अल्लाह ने ऐसा बनाया है जो चीज इसे माननी है उसे पहले जानना पड़ेगा, जो करना है उसे सीखना पड़ेगा, सीख के बगैर करना मुमकिन ही नहीं है, इल्म हासिल किए बगैर अमल मुमकिन ही नहीं है इसके लिए, इसलिए इस सारी जरूरत का लिहाज करते हुए इल्म से शुरू किया, इकरा से शुरू किया, तदरीज। पढ़ने के बहुत से तरीके हो सकते हैं, एक तरीका यह भी है कि लोग पूछ पूछ कर जबानी आदमी इल्म हासिल करे, बहुत से लोग ऐसा करते हैं, बाद बड़े ऐसे लोग सोहबत याफ्ता बुजुर्गों के होते हैं कि बड़े बड़े उलमा उनसे इस्तफादा करते हैं, लेकिन ऐसे चंद होते हैं, वो इस्तस्ना एक्सेप्शंस होते हैं, इंसानी फितरत से अवांग नहीं है ये तरीका तालीम, इल्म लदुन्नी भी अल्लाह ताला ने बाद लोगों को अता कर सीने में उंडेल दिया, इल्म अल्लाह ने सिखा दिया गैब से, ऐसा भी हुआ, ऐसे भी तारीख में लोग हैं, लेकिन ऐसे भी चंद, इंसानी फितरत और मिजाज से हमांग तालीम और तालुम और उसके सीखने का तरीका है असहाब इल्म और आलात इल्म से जो है इल्म हासिल करना, असहाब इल्म से इसलिए किताबें भेजी पहली दुनिया में, या सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मुअल्लिम बनाकर भेजा और आपके साथ सहीफे किताबें भी नाजिल फरमाई, अपने नबी से इस दीन की तकमील फरमाई, तो कुरान की आयतें ये अल्लामा बिल कलम अल्लमा लिंसान वाला, जो तहरीर लिख लिख कर जो चीज याद की जाती है और ज्यादा महफूज सही तरीके से महफूज होती है और मुस्तहज़र होती है। तो जज काम को करना है उसे सीखना पड़ेगा पहले, जिस काम को करना है उसे जानना पड़ेगा, जाहिर है मानने के लिए जानना पड़ेगा, अगर मुसलमान होना है तो इस्लाम पहले सीखना पड़ेगा फिर मुसलमान होगा, ईमान लाना है तो ईमान पहले सीखना पड़ेगा, इसलिए वो जमाना जो जिस जमाने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, सारी खराबी आखिरी उरूज पर थी, हर खराबी से उस दौर को मंसूब किया जा सकता था, लेकिन अल्लाह ताला जो जमानों को पैदा करने वाले हैं उस दौर का नाम रखा दौरे जाहिलियत, उस जाहिलियत के खात्मे के लिए अपने नबी को भेजा, तो इकरा से शुरू हुआ दीन, ये इल्मी इनकलाब है, उसका मिजाज और फितरत दीन इल्मी रखी है इंसान की फितरत का लिहाज करते हुए अपने दीन का 100% मिजाज जो है वो इल्मी रखा है, और इल्म की खसूसियत यह है कि ये नकल से महफूज होता है, अगर आप किसी सबक को याद कर रहे हैं इस नियत से, बहुत से लोग सूए हाफजा की शिकायत करते हैं कि हमें सबक याद नहीं रहता या बात याद नहीं रहती,
तो मैंने चुटकला बताया करता हूँ तलाबा को व्यासान से कि आप इसलिए इस नियत से याद कीजिए कि मुझे दूसरे तालिब इल्म को साथी को तकरार करानी है, दूसरे को पढ़ाना है, तो वो बात कहीं अच्छी याद हो जाएगी आपको जिस उसके मुकाबले में जो आप सिर्फ इसलिए याद कर रहे हैं कि मुझे याद हो जाए। और चंद दफा दूसरे को सुनाएंगे आप तो पुक पुक कर पकता हो जाए। सारे असातिज़ा टीचर्स और मुअल्लिमीन को इसका इस पर इत्तफाक है कि इल्म मुस्तहज़र होता है, उसमें रुसूख हासिल होता है तदरीस के बाद, जब पढ़ाता है आदमी तभी उसे समझ में आता है, उसके नुकात खुलते ही पढ़ाने के दौरान। तो इल्म की खसूसियत नक्ल से, इसलिए नकल नहीं करेगा तो नकल नहीं होगा तो महफूज नहीं होगा। और वैसे भी ये बात है, फितरत का कायदा अल्लाह की सुन्नत है, जो चीज़ें इंसान के लिए जितनी ज्यादा काम की हैं और मुफीद हैं उनका उतना ही जारी रहना जरूरी है। अगर वो रुक जाएंगी तो खराब हो जाएंगी, मुताफिन हो जाएंगी। हवा इंसान के लिए कितना जरूरी है सांस के लिए, लेकिन हवा रुक जाएगी तो क्या हाल हो जाएगा, बदबू पैदा हो जाएगी यार, कितने बीमारियां उसके अंदर पैदा हो जाएंगी। पानी कितना जरूरी है, अगर पानी रुक जाएगा तो मुताफिन खराब हो जाएगा। खून कितना जरूरी है, खून रुक जाएगा तो जम जाएगा। इल्म अव्वलीन जरूरत है इस इंसान की, अल्लाह ने तय की, अल्लाह जानते हैं, अल्लाह ने अपने हिकमत के तहत। तो ये रुक जाएगा तो नाफे नहीं, बेनफा हो जाएगा, बिगड़ जाएगा, इसके अंदर तहरीब हो जाएगी, ये भी है। इसलिए अल्लाह ताला ने उस हिकमत और जरूरत के लिहाज से उस तरतीब और तदरीज में सबसे पहले दावत को फर्ज किया। फराइज में जमहूर फुका का इस पर इत्तफाक है कि इस उम्मत पर सबसे पहले आयत किए जाने वाला फरीदा दावत, जो सीखते जाए, दूसरों को सिखाते जाए, पहुंचाते जाए। चुनाचे सहाबा के नाम रज़ी अल्लाह ताला में क्या था, जब तक नमाज फर्ज नहीं हुई थी दावत ही को सारा दीन समझा जाता था। सिद्दीक अकबर क्या करते थे इस्लाम कबूल करके, हजरत खदीजा ने इस्लाम कबूल किया तो क्या करते थे, वो दीन का क्या काम करते थे, हजरत बिलाल क्या करते थे, हजरत साद क्या करते थे, हजरत यासिर अम्मार बिन यासिर, हजरत सुमैया, हर एक को बस इसी की धुन थी। इसलिए कि पहला फरीजा, पहला उस हम देखते हैं ये मुंतखब दीन है अल्लाह का, पसंदीदा दीन, और ये तरतीब और तदरीज भी अल्लाह की पसंदीदा। उस मुंतखब और पसंदीदा दीन में अल्लाह ताला ने, जब हम देखते हैं खैरुल कुरून के जमाने को देखते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखते हैं, सहाबा की जिंदगियों को देखते हैं, तो दावत को अव्वलियत हासिल है, सबसे पहले दावत, तमाम चीजों से पहले दावत। आप देखेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आयत में और सहाबा की आयत में कि हर चीज को दावत पर कुर्बान किया गया और दावत को किसी चीज के लिए पीछे भी नहीं किया गया, सानवी दर्जा भी नहीं दिया गया, हर चीज दावत के लिए कुर्बान, जान कुर्बान, माल कुर्बान, वतन कुर्बान, बच्चों को यतीम कराया, बीवियों को विवाह कराया, सब कुछ कराया, हत्ता कि 1,00,000 गुना सवाब मिलता था हरम में नमाज का, 1,00,000 गुना। लेकिन दावत की राय मजदूद हो गई तो उसको भी नजरअंदाज, सवाब तक अजर और सवाब भी कुर्बान किया। इसका मतलब दावत की अव्वलियत उस जमाने में, जो खैरुल कुरून का जमाना था, खैर का जमाना था, दावत को अव्वलियत हासिल थी। ये अल्लाह की मुंतखब और पसंदीदा तरतीब। और हमें इस्लाम नाम किस चीज का है, अपनी पसंद से दस्तबरदार होकर अल्लाह की पसंद के लिए अपने आप को 100% सुपुर्द कर देने का नाम है इस्लाम। अपनी चाह से दस्तबरदार हो जाना, राजी हूं मैं उसी में जिसमें हो आप राजी, मेरी खुशी वही है जो आपकी खुशी है, ये खुशी हो जाए, इसका नाम है। हमें बंदा बनाया गया है, अल्लाह ताला ने गुलाम बनाया है, और बाजार में कायदा ये है, अल्लाह का कानून ये है कि जो चीज़ जिस मकसद के लिए बनाई जाए उसमें जितनी ज्यादा कारामद होती है उतना ही ज्यादा बाजार में उसका भाव बढ़ता है। कलम अच्छा लिखने वाला बाजार में कीमती होता है, माइक अच्छी आवाज पहुंचाने वाला कीमती होगा, रोशनी फैलाने वाली ट्यूब अच्छी, बाजार में भाव बढ़ेगा उसका। इसी तरह बंदा बनाया, बंदा कहते हैं मानने वाले को, मानने में कमाल पैदा करने वाला अल्लाह के बाजार में, अल्लाह के यहाँ उसका भाव बढ़ेगा, मकबूलियत महबूबियत बढ़ेगी। अक्सर सुनाया करता हूँ मैं एक वाकया लतीफे के तौर पर कि बाजार में एक गुलाम बिक रहा था, एक साहब को शौक था कि सबसे महंगी चीज मुझे ही खरीदनी, चुनाचे उन्होंने 1,00,000 दीनार का, सोने के अशरफियों का गुलाम था,
कर्ज लिया इधर से उधर से और 1,00,000 दीनार का शोर मच गया, 1,00,000 दीनार का गुलाम खरीदा, 1,00,000 दीनार का गुलाम खरीदा लेकर चले। सोचा इतना महंगा गुलाम खरीदा है तो पता लगे कि क्या खसूसियत है इसमें, इतनी महंगाई की वजह क्या है। तो उससे तारुफ करने लगे, हासिल करने की कोशिश की मालिक ने, आका ने पूछा गुलाम साहब का नाम क्या है। अब तक जो नाम था सो नाम था, मैं अब जो आप बुलाएं मैं आपका गुलाम हूँ, मेरा वो नाम है। गुलाम का भी अपना कोई नाम होता है कि आप खाते क्या हैं। अब तक जो खाता था सो खाता था, अब मैं आपका गुलाम हूँ जो आप खिलाए हो खाता। गुलाम की कुछ चाहत हुआ करती कि आप पीते क्या हैं, अब तक जो पीता था सो पीता था, हुजूर मैं आपका गुलाम हूँ जो आप खिलाए पीता हूँ। आका ने कहा गुलाम बहुत सस्ता खरीद लिया है, महंगा होना चाहिए था, और महंगा होना चाहिए। तो गुलाम का भाव क्या बढ़ता है, अपनी चाह से दस्तबरदार हो जाना, ये अल्लाह के यहाँ मकबूलियत महबूबियत का राज। चुनाचे जिन लोगों ने अपनी चाह से दस्तबरदार हुए उनका इसी तरह बाजार में भाव बढ़ा। हजरत शाह बहलूल एक बुजुर्ग हैं आप जानते हैं, ऐसी उनकी विलायत मकबूलियत ज़रबुल मिस्ल बन गई है कि किसी की विलायत की मिसाल देनी हो तो कहते बहलूल ज़माना थे वो फला साहब। अपने बुजुर्गों में बाद लोगों का नाम लिखा रहता है बहलूल ज़माना। कैसे बने थे वो बहलूल, बहलूल ज़माना क्यों बन गई थी। एक दफा उनसे किसी ने पूछा कि शाह बहलूल क्या हाल है आपका, कि उस शख्स का हाल क्या पूछते, वो पूरी कायनात का निज़ाम जिसकी मर्जी से चल रहा है। हैरत करके पूछा बहलूल तौबा करो, खुदाई का दावा कर रहे हो। बंदगी का इकरार कर रहा हूँ, खुदाई का दावा नहीं कर रहा हूँ। कैसे, कि मैंने अपनी चाहत को अपने रब की चाहत में फना कर दिया, तो जो मेरे रब की चाहत वही मेरी चाहत। सूरज निकला तो मेरे रब की मर्जी से, तो मेरी मर्जी से निकला। रात हुई तो मेरे रब की मर्जी से, मेरी मर्जी से। सर्दी हो गई, मेरे अल्लाह ने चाहा मैं उसी में खुश हूँ। गर्मी हो गई, मेरे अल्लाह ने चाहा बहुत अच्छा लगी। बीमार कर दिया, मेरे अल्लाह की मर्जी से हुआ बहुत अच्छा। तंदुरुस्त कर दिया, मेरे अल्लाह ने किया बहुत। अपनी चाहत से दस्तबरदार, ये तो जब इस्लाम नाम ही इसका है असल में। अपने आप नहीं फरा, अपनी चाहत से 100% अल्लाह की मर्जी में अपनी मर्जी को फरा कर देना, अपनी चाहत को। अल्लाह ने जो अपने मुंतखब व पसंदीदा दीन में जो ज़ाबते जो ज़ाबते जिस चीज को पसंद किया उसे पसंद कर लेना, जिस चीज को नापसंद किया उसको नापसंद कर लेना, जिसको एक नंबर दर्जा दिया उसको एक नंबर दर्जा, जिसको दूसरे दर्जे पर भेजा दूसरा दर्जा, इसको तीसरे दर्जे पर, जिसको फर्ज किया फर्ज समझना, सुन्नत तबीयत और मिजाज में सोच में अपने जज्बात में 100% उसे वही मकाम दे दे, इसका नाम है इस्लाम। अपनी चाह से दस्तबरदार हो जाना, ये तो हम जब हम देखते हैं तो उसमें अव्वलियत दिखाई दे है जो है हजरत महाराज किसको दावत। अगर किसी और चीज की अव्वलियत इंसानी नेचर और फितरत से अमांग होती, उसकी जरूरत काफी होती है, दुनिया के इस खराबी का बिगाड़ का इलाज और यहाँ की इंसानों की चूलों को सही करने का कोई और तरतीब होती तो अल्लाह हरगिज हरगिज अभी उम्मत मुस्लिमा पर सबसे पहले दावत को फर्ज नहीं फरमाते। इसलिए मेरे बुजुर्गों एक मसला ये भी है, समझ में आती है, अक्ल में भी आती है बात। इस कुरान में जा बजा इस्लाम को नूर कहा है, और बातिल जितने नजरियात हैं कुफ्र है शिर्क है मजाहिब है उनको जुलुमात का अंधेरे, वे अंधेरे हैं, वो रोशनी अकेली वाहिद का सिखा इस्तेमाल किया। इस्लाम दीन है सिर्फ अकेला है, और बाकी सब बातिल नजरियात जितने हैं और मजाहिब हैं वो जुलुमात है। अल्लाह का कानून ये है कि रोशनी फैलती है, अंधेरे फैलते नहीं, अंधेरे खाली जगह भरते हैं। ये कानून है नेचर का कि खला कहीं रहता नहीं, वैक्यूम रहता नहीं। अगर आप किसी जगह को खाली कर देंगे कुछ ना कुछ भर जाएगा। दिमाग में अगर आप अच्छे इल्म अच्छी चीजें नहीं सिखाएंगे तो ऐसा हो नहीं सकता कि अनपढ़ रह जाए। सीखेगा, चोरी सीखेगा, डाकी सीखेगा, बच्चा गाली सीखेगा, सीखेगा जरूर। अगर दिल में अल्लाह की मोहब्बत को नहीं बसाएंगे, उसे खाली छोड़ देंगे, तो गैरुल्लाह की मोहब्बत बसेगी, माल की मोहब्बत बसेगी, जो है दूसरी इंसानों की मोहब्बत बसेगी, गैरुल्लाह खला रहता नहीं, क्यों रहता नहीं। तो ये जो हम कहते हैं आमतौर पर कहा जाता है फैल रही है ईसाइयत, फैल रही है, लोग कहते हैं कादियानियत फैल रही है, फला चीजें फैल रही है। 100% साइंस के लोग जानते हैं कि रोशनी की रफ्तार होती है, अंधेरों की कोई रफ्तार ही नहीं है, अंधेरे सिर्फ खाली जगह भरते हैं। अब अगर रोशनी फैलाने वाले रोशनी नहीं फैलाएंगे तो अंधेरे भर जाएंगे। इस दुनिया के अंधेर का इलाज सिर्फ यह है
कि जिनके पास रोशनी है वो रोशनी फैलाए। अब अगर अंधेरा दिखाई दे रहा है तो अंधेरे का कमाल नहीं है, अंधेरे में कोई कुव्वत नहीं होती। कुरान ने कहा जाल हक वदा कल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका, हक आया और बातिल भागा, बातिल के पांव होते ही नहीं, वो जमने के लिए है ही नहीं। बातिल जो है वो भागने के लिए बनाया गया, उसको हमने उसके नेचर नहीं बनाई कि वो जमे। रोशनी फैलाई नहीं गई इसलिए अंधेरे अंधेरे दिखाई दे रहे। तो जहां कोई बुराई है, जहां कोई खराबी है, जहां कोई गुनाह है, जहां कोई रजाइल है, जहां कोई कुफ्र है, शिर्क है, तो वो कुफ्र और शिर्क का कमाल उसकी कुव्वत नहीं है, बल्कि वो गफलत है, काहली है, जुल्म है उन लोगों का जिनको अल्लाह ताला ने रोशनी दी है, इल्म दिया है, इल्मी दीन दिया है इनको, दिया है अहले इस्लाम की, इनके पास है रोशनी, नूर है कि है सिर्फ, अगर ये नहीं फैलाएंगे तो वो जगह लेंगे। ये है बात, खूब अंधेरा हो रहा हो, अगर अंधेरे फैल सकते तो एक खाल में खूब अंधेरा हो रहा हो, जरा सी माचिस की तीली जलाइए तो अंधेरे कहां चले जाते हैं। तो रोशनी फैलाएंगे नहीं तो अंधेर भर जाएगा इस दुनिया में, इसलिए इस दुनिया के अंधेर का और जुल्म का और जाहिलियत का इलाज यह है कि इस्लाम वाले इस्लाम को फैलाएं, इसके अलावा कोई इलाज था ही नहीं सके। यूसुफ साहब नवर अल्लाह मरकदहू, इस हदीस शरीफ जो खुतबे में आम तौर पर पढ़ी जाती है, इसके जिम्न में बड़ी बड़ी अजीब बात कहते थे, हकीमाना बात फरमाते थे, बड़ी दिल को लगती भी थी। वो फरमाते थे कि खैर القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, कि मेरा सबसे बेहतर मेरा जमाना, उसके बाद दूसरा जमाना, उसके बाद तीसरा जमाना। आमतौर पर तर्जुमा इसका और माना ये निकाले जाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से और आपकी जात से, आपकी सुन्नत से, ये भी है इसमें बाद में, जितना बौद और दूरी होती चली जाएगी उतना ज्यादा खैर कम होती जाएगी। ये माना बिल्कुल सही है, सही है, लेकिन इसमें तीन ही जमानों का जिक्र किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, मा यंतिकु अनिल लवा इन हुवा इल्ला वहयुआ। ये जो दीन है अल्लाह के नबी तो सिर्फ लाने वाले हैं, ये तरतीब, ये तदरीज, किस चीज को फर्ज करार दिया, किस चीज को सुन्नत अपने अमल से, फिर सुन्नत मौकदा अपने अमल से, फिर मुस्ताहब, ये भी अल्लाह की तरफ से तय पसंदीदा तरतीब तदरीज और अल्लाह की तरफ से तय किए हुए दीन के उस जाब्ते के मुताबिक। अल्लाह के रसूल अपनी तरफ से कोई चीज तय फरमाने वाले नहीं है न बताने वाले हैं, बल्कि अल्लाह जो कहते हैं वही कहते हैं। चुनाची ये तीन, तो यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि तीन जमाने, एक का जिक्र किया है, पहला जमाना सबसे खैर है उसमें, उसके बाद दूसरा जमाना, फिर उसके बाद तीसरा जमाना, तीन जमानों का जिक्र किया। तो तीन शोबे हैं जिंदगी दीन के, एक है दावत, दूसरा तालीम और तीसरा है तज़किया व एहसान। फरमाते थे जब हम पहले जमाने में देखते हैं खैर कुरून में सहाबा के दौर में, तो वहां दावत पहले नंबर पर है, हर एक को बस दावत की धुन थी, किस तरह दीन आए तो दूसरे तक पहुंच जाए, किस तरह जाए, जो सुनता जाता वो दूसरे को लाता पहुंचाता जाता, जो सुनता जाता दूसरे तक ईमान पहुंचाता रहता, हर एक को बस यही धुन थी, इसी की फिक्र थी और यही अपनी मकसद जिंदगी में मकसद समझता था। चुनाचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में हिंदुस्तान और चीन तक बात रिवाज, तुम्हें चीन कहाँ कहाँ तक इस्लाम पहुंचा। दूसरा था तालीम और तालुम का काम भी होता, अल्लाह के नबी मौलिम बनाकर भेजे गए थे, आप कुरान मजीद की आयतें आती थी, वही लिखवाई भी जाती थी और उसके बाद जो है वो उसके मानी भी बताते थे, आप उसके मसाइल भी लोगों को समझाते, तालीम और तालुम का सिलसिला भी था, लेकिन दावत के बाद दूसरे नंबर पर। और तीसरा थी तज़किया एहसान, वहाँ उसके उसूल ज़वाबित कुछ ना कुछ बताते थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैज़ सोबत से उसको बाकायदा उसके लिए जद्दोजहद और कोशिश की जरूरत नहीं थी, खुद ही वहाँ वहाँ हॉल इतना नूरानी रैसा बरकत वाला था कि उसमें खुद ही तज़किया जो होता था बातिन खुद ही साफ होता जाता ले जाता था, अल्लाह के नबी की निगाहों से आपकी सोबत से उस जो है होता जाता। फिर उसके बाद जो है दूसरा जमाना आया, उस जमाने में ये हुआ कि वो मुनाफिकों की जरा काफ़ी बड़ी तादाद हुई जो दीन को तहरीफ करने के लिए तरह तरह की मौजू हदीसें बयान करने लगे, बहुत से हुफ्फाज कुरान जो है वो शहीद हो गए साहबा। तो ख्याल हुआ कि भाई कुरान को जमा करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कुरान दुनिया से नापैद हो जाए, कुरान लिखा गया, कुरान के मानी और उस पर जो तफसीर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान की गई थी वो किताबी शक्ल में तहरीरी शक्ल में आने लगी।
हदीस को जो है वो खलत मलत बचाने से, मौजू और बनावटी हदीसों से बचाने के लिए दीन को तय उलमा इस्लाम मैदान में आए और एक एक हदीस तलाश करने के लिए जाने कुर्बान की और किस किस तरह हदीसों का जखीरा जमा किया, फिर उसके लिए फन ईजाद किए, छाट परख के लिए कौन सी हदीस किस मेयार की है और क्या उसकी हैसियत है, फिर वो नए नए मसाइल फतवात का सिलसिला था तो नए नए मसाइल की जरूरत पेश आती थी, कुरान से हदीस से कैसे इन मसाइल में रहनुमाई हासिल की जाए, उसके लिए फुकहा की एक जमात आ गई और उन्होंने जो है वो कोशिश की और जद्दोजहद की और दिन रातों की मेहनतें करके इल्म पर जान कुर्बान की। वहां तो वो दावत दूसरे इस इल्मी इनामात की वजह से दावत दूसरे नंबर पर चली गई और तज़किया तीसरे नंबर पर था, इसलिए कि अभी ये जमाना क़ैल क़ुरून के करीब का जमाना था, अल्लाह के नबी की सोहबत याफ्ता लोग थे, चिराग से चिराग चिराग जलते हैं तो वो उनका दिल खुद ही जो है मज़क्की होता था और साफ होता। फिर उसके बाद फतवाहत का दौर हुआ, माल की कसरत हुई, मादियत बढ़ती गई, हर एक को जो है वो अहदों की हविस पैदा होने लगी और जनाब अली रज़ाइल पैदा होने लगे, बहुत सी खराबियाँ पैदा होने लगी, तो अल्लाह के नेक बंदों को ख्याल आया कि अगर ये दिल ही बिगड़ जाएगा तो सारा सिस्टम ही बिगड़ जाएगा, इसको दिल को बनाने के सिलसिले में लोगों को मुतवज्जे करना चाहिए और अपनी सारी तवज्जोहात इसी पर मरकूज कर देनी चाहिए। चुनाचे तो सूफिया किराम का एक गिरोह खड़ा हुआ, उन्होंने मुख्तलिफ मुजाहदे और मुराकबे और औराद अज़ाइफ तरह तरह के इलाज के तौर पर लोगों की बातिन को बनाने के सिलसिले में उस पर अपनी पूरी तवज्जो सर्फ की और जो ये लोग सब उनके ऐसे महबूब और मकबूल लोग थे कि लोग उनकी तरह मुजतमा हो गए उनके पास। चुनाचे तज़किया पहले नंबर पर आया, इल्म दूसरे नंबर पर गया और दावत तीसरे नंबर पर चली गई इन हालात की वजह। तो हज़रत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जैसे जैसे ये दावत जो तरतीब अल्लाह की तरफ से मुंतखब थी, अव्वलियत दावत की अव्वलियत सानवियत और सालसियत में जाती रही, उस दर्जा खैरियत कम होती चली गई। तो वो जो अल्लाह का पसंदीदा मुंतखब दीन है, इस दीन के बाकी रहने और इसको महफूज रहने का तरीका ये है कि उसमें हम देखते हैं कि दावत को अव्वलियत हासिल है और दूसरी ये है कि दावत को, ये बात भी है हजरत मौलाना हमारे हजरत मौलाना मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी दामत बरकातहू हमने हजरत मौलाना शाहबरारुल हक साहब नवरल्लाह मरकदहू की हयात में दावतुल हक का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ था हजरत मुफ्ती फारूक साहब के यहाँ मेरठ में, मशहूर मग़रबी यूपी के तमाम बड़े उलमा और मशाइख वहाँ मौजूद थे, वहाँ पर एक तकरीर फरमाई हज़रत के हज़रत मैसन्ना नवरल्लाह मरकदहू के ऊपर, उस तकरीर में हज़रत ने और आप उसके बाद भी बारह बयान फरमाते हैं कि वो हदीस जिब्रील के उनवान से एक हदीस है बहुत मशहूर, आप हज़रत बार बार सुनते हैं, उलमा सुनाते रहे होंगे, उसमें पूरे दीन की असास और ख़ुलासा कहा जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में साहबा बैठे हुए, एक अजनबी शख्स आया और सारे मजमे को चीरता हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिल्कुल करीब बैठ गया, घुटनों से घुटने मिलाए, साहबा देखते कहने लगे कि हैरत है ये शख्स अजनबी है, मगर इसके कपड़ों से कोई सफ़र के आसार भी नहीं दिखाई दे रहे, साफ सुथरे कपड़े पहन कर आया, अगर सफ़र से आया है दूर से तो कुछ ना कुछ वहाँ अरब का सफ़र था तो सफ़र के आसार होने चाहिए थे, इस पर हैरत कर रहे थे। सलाम किया और सलाम करके पूछा मल ईमान, ईमान क्या है, तो आपने फरमाया अंतु मिन बिललाहि मलाइकती व कुतुबी व रसूलही वल क़द्र खैरी व शर्री मिन अल्लाह तआला वल बासि बादल मौत, तुम ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर और मरने के बाद जिंदा होने पर और तकदीर पर, सदक़ता आपने सच फरमाया। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि मैं हैरत कर रहा हूँ, यही अजीब आदमी है, खुद ही सवाल भी करता है, खुद ही तस्दीक भी करता है, अभी से मालूम था तो फिर हमारे नबी का इंतकाल लेने आया था, ये मतलब ये ख्याल आया उसको, एहसास हुआ, कहा मल इस्लाम, इस्लाम क्या है, तो आपने फरमाया कि तुम शहादत लो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रमज़ान हज और रमज़ान के रोज़े, तो फिर कहा कि आपने सच फरमाया, फिर हैरत हुई, मल एहसान क्या है, वो तफसील है आगे, एहसान क्या है वो आप बारह सुनते रहते हैं। इस हदीस के बयान फरमाने के बाद हजरत ने फरमाया ये जो है कि हम लोगों का हाल, वो अल्लाह एक दूसरी रिवायत बयान की बहुत मशहूर है, वो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम यहूद के तरीक पर चलोगे यहाँ तक कि वो गोह के सुराख में घुसेंगे तो तुम भी गोह के सुराख में घुसोगे। उनकी एक बुराई ये बयान की है कि वो यहूद लफून अल कलिमा मवाज़ी,
अल्फाज को उसके मानों से फेर देते, अपनी मर्जी अपने पसंद के दीन के अल्फाज के माना बयान कर। हजरत ने फरमाया कि और दीन की तो बात क्या होगी, हमने अरकान इस्लाम जो पिलर्स हैं इस्लाम के उनके साथ कैसी खिलवाड़ की है और कैसा अपने पसंद का उसको बिगाड़ दिया, कैसी तारीफ की है कि चार अरकान की तो शक्लों को बदल दिया है। मतलब कुरान में जहां बजा जहां जिक्र है नमाज के कायम करने का हुक्म है, कहीं नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं, नमाज कायम करना, नमाज अदा करने का भी हुक्म नहीं, नमाज कायम करना। कायम करना का मतलब नमाज में जो बंदगी की कैफियत है पूरी जिंदगी में कायम हो जाए, कायम करना का मतलब कि निजाम कायम हो जाए, नमाज अपनी पूरे वजूद अपने शोबाए जिंदगी पर कायम हो जाए नमाज की कैफियत। इस तरह नमाज में आप बंदे हैं, आखिरी दर्जे की फरमाबरदारी करते हैं, जरा सी बेहतियाती हो जाए तो मुफ्ती साहब के पास जाते हैं, हजरत हमारे इमाम साहब ने जो मुफ्ती थे गर्चे, लेकिन समी अल्लाह उलीमन हमीदा कहने के बजाय अल्लाह अकबर कह के खड़े हो गए और न सजदा सहु किया न कुछ किया, नमाज हो भी गई कि नहीं। इसलिए कि आप समझ रहे हैं कि बंदगी जब ही होगी जब पूरी शरई उसूल और जब्तों के मुताबिक होगी तभी होगी। इस तरह आप नमाज में बंदे हैं, इसी तरह आप जो है ज़कात जो है बीवी के साथ सोने में भी बंदगी है, दुकान में भी आप बंदे हैं, वहीं क्या आजाद है आपको, तो बंदा बहस बनाया गया है, मुस्तकिल बंदगी है, 24 घंटे आप पर अर्दियत फर्ज है। तो जिस तरह नमाज में आप बंदे हैं उस तरह वहां भी बंदगी का ख्याल, वहां के भी मुफसिद आते हैं, वहां के भी फराइज हैं, वहां के भी वाजिबात है, लेकिन कभी पूछते नहीं कि बीवी के साथ सो रहा था फला ये बात हो गई, हमारी इबादत टूट तो नहीं गई, उसे इबादत समझते ही नहीं। इसलिए कि नमाज की कैफियत कायम नहीं की। इसी तरह जकात का अदा करना फर्ज था, जकात निकालना फर्ज कर लिया हमने, मुस्तहिकीन को तलाश करके उन तक पहुंचाना ये फर्ज है, ये जिम्मेदारी है, निकालना फर्ज नहीं है। और वला तुम तिलो सदकात को बिलमन्नी वाला था, अपने सदकात को एहसान जताकर ईजा पहुंचाकर बातिल ना करो। बातिल का मतलब नया काम का दे, दुनिया में भी बेकार आखिरत में भी बेकार। और सवाल से ज्यादा कौन सी ईजा होगी, अगर आप इसका इंतजार करते हैं कि मेरा अजीज मेरे घर सवाल करे, मेरा पड़ोसी ये वारिसी ने अंबिया मदरसे वाले हमारे आके लाइन लगाए, तो आप उनको सवाल की जिल्लत में मुबतला करके ईजा पहुंचा रहे हैं, अपने बस सदकात बातिल कर दिया आपने। आपकी जिम्मेदारी है देना, पहुंचाना आपकी लाइन में लगाकर आपको अदा करना चाहिए। जिस तरह सेल टैक्स इनकम टैक्स को अपनी जिम्मेदारी समझते हैं तो लाइन में बिजली का बिल लाइन में लगाकर अदा करते हैं, लेकिन हाकिम अल हाकिमीन का महसूल हम जो है उलमा से लाइन लगवाते हैं सूरत है। और जकात अदा करना फर्ज है, जकात निकालना फर्ज नहीं। फिर हज और रोजे के बारे में भी कुछ तफसील बताई, फरमाया चार अरकान का तो ये किया, लेकिन जो पहला रुकन है शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की, उसको तो सिरे से खारिज ही कर दिया हमने, वो है गवाही। गैर ईमान वालों में ईमान की दावत, गवाही दी जाती है मुनकरीन के सामने, लियकून रसूल शहीदन अलैकुम वतकूनू शुहदा अलन्नास। बहुत सी आयतों से और हदीस शरीफ से इस सिलसिले में इस्तदलाल भी किया के गवाही दी जाती मुनकरीन, जो इकरार करने वाले उनके सामने गवाही की जरूरत पेश नहीं है। मिसाल दी कि 20 रुपए मेरे किसी पर चाहिए थे, मैंने कहा कि हुजूर 20 रुपए दे दीजिए, वो जो आपको दिए थे उनका जरा एक दिन की मोहलत दे दीजिए, कल ले लेंगे, तो गवाही की जरूरत पेश नहीं आएगी। कहें वो 20 रुपए दिए थे आपको, दे दीजिए, किसके सामने दिए थे, तो अब गवाही की जरूरत पेश आएगी। तो ये है गैर ईमान वालों में ईमान की दावा। तो खैर कुरून में जब हम देखते हैं तो यही तरतीब है, नमाज से पहले यही दावत ही सारे साहबा यही काम करते थे। तो ये दावत जब हम देखते हैं तो मैं अर्ज कर रहा था कि वो उसमें मुंतखब जो अल्लाह की पसंदीदा तरतीब तदरीज है उस दीन में जिसको अल्लाह ताला ने इत्माम इनामत के तौर पर हमें दिया है, उसमें दावत को अव्वलियत हासिल है। वहां पर हर साहब सबसे पहले फिक्रों में अव्वलियत, सबसे बात यह है अगर हम चाहते हैं कि 100% बंदे बनने और 100% अल्लाह की रजा में राजी रहना और उस दीन की खैर से पूरी तरह हम लोग फायदा उठाना चाहते हैं, और माहौल में जो अल्लाह ने तय की पसंदीदा तरतीब के वास्ते से जाहिलियत ज़दा माशरे के इलाज का इंतजाम किया है, उस तरतीब पर ही इस जाहिलियत का और जहालत का और बुराइयों का इलाज हो सकता है। उसका वही तरीका, वही तरतीब, वही तदरीज जो है असल और आवत तरीके से जो है उस मसले को हल किया जा सकता है जो अल्लाह ने, जो खालिक़े कायनात ने हमारे पैदा करने वाले हैं अपने दीन में पसंद किए, उसमें दावत को अव्वलियत भी हासिल है, दावत को मरकजियत भी हासिल है, मरकजियत भी हासिल है। आप देखेंगे उस सिस्टम में सारी चीजें इसी दावत के बीच घूमती है। अल्लाह के नबी ने खेमे से तशबीह दी,
ये भी हजरत ने उस वक्त बयान किया, खेमे से तशबीह दी, ये खेमा है जिसके पांच अरकान हुए, एक बीच वाला खेमा है और चारों ये नमाज रोजा ज़कात, तो ये बीच वाले आपने फरमाया कि बीच वाला खेमा ही शादा, इसके बगैर तो इस्लाम कायम ही नहीं हो पाएगा। दूसरे अगर अरकान नहीं होंगे इधर के बाहर के बाजू के तो उधर से खेमा गिर जाएगा, लेकिन खेमा कायम हो जाएगा। बीच वाला रुकन की अहमियत इतनी है कि इसके बगैर शहादत के बगैर कायम ही नहीं होगा। इससे मालूम हुआ कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक के तहत भी, और आप वहां देखेंगे तो वहां इस दावत को मरकजियत भी हासिल। और फिर कुरान मजीद ने हमें उम्मत मुस्लिमा को ये दावत की मकसदियत, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, कुरान कह रहा है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। खत्म नबूवत के बाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के बाद, खत्म नबूवत इस बेस पर नहीं हुई कि अल्लाह के गोदाम खाली हो गया था, बल्कि अल्लाह ताला मेरा हज़रत फरमाया करते थे, हर नबी की बैसत का एक इम्तियाज इख्तसास होता है, हमारे नबी की बैसत का इम्तियाज ये है कि आपके साथ एक उम्मत मबूस हुई। पहले नबियों के साथ और नबियों के बाद नबी आया करते थे, हमारे नबी के बाद ये उम्मत उस काम के लिए कार नियाबत नबूवत के लिए मबूस की गई। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें निकाला है, माँ के पेट से निकाला है, कुफ्र शिर्क से निकाला है, दिन हो गया तो रात के अंधेरे से निकाला है, और रात हो गई तो दिन के झमेले से निकाला है, जो भी खुरूज वो हमारा कहने के लिए उखरिजत लिन्नास अन्नास, जब खास तौर पर कुरान मजीद में इस्तेमाल होता है तो वहां खुसूसियत से खिताब गैर ईमान वाले मुराद होते हैं, ईमान वालों को भी उसमें शामिल किया जाएगा, वो भी नास, या यो नास, उदल लिन्नास, उखरिजत लिन्नास। कौन सी भलाई सबसे अहम भलाई? तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, दायरे का पूरी इंसानी इस काम के लिए हमें भेजा है, तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, कि तुम जो है लोगों को भलाई का हुक्म देते हो, लोगों को बुराई से रोकते हो। अल्लामा तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अब्दुल यदीन, चूंकि कयामत तक रहने वाला है, तहरीफ के रास्ते सारे बंद कर दिए गए, अगर हम ही अपने आप को बिगाड़ लें और उस राह से हटा लें तो दूसरी बात है, दीन में गुंजाइश नहीं है तहरीफ। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन की दो रिवायतें नकल की हैं कि तुम लोगों को ईमान का हुक्म देते हो, लोगों को कुफ्र और शिर्क से रोकते हो। शाहवलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है इस आयत शरीफा से इस्तदलाल करके कि कुरान मजीद की इस आयत शरीफा में खैर उम्मत के हर फर्द का तारुफ, उसका मनसब, उसका मकसद जिंदगी, मनसबी फरीजा और उसका मशगला और उसका ओहदा, अल्लाह ताला ने दावत रखा है जो नियाबत रिसालत का मनसब, अल्लाह की कायनात का सबसे मोहतरम मनसब। अब अगर कोई शख्स अपने रोजगार से अपना तारुफ कराता है तो शाह साहब ने लिखा है कि बिल्कुल ऐसा है जैसे कोई बादशाह वक्त ये तारुफ कराए कि मैं मोची हूं, जूते काटने वाला हूं, या ये कहे कि मैं झाड़ू कश हूं, झाड़ू लगाने वाला भंगी हूं, इसलिए कि वो इतना मोहतरम मनसब अल्लाह ने दिया है। एक जगह और लिखा है एक मकतूब में शाह साहब ने कि मोमिन को जहां पैदा किया जाता है रोजगार के बहाने मुंतकिल किया जाता है, हत्ता के जेल में कैद किया जाता है, उसको जो सलाहियत दी गई, इल्म दिया गया, कुव्वत दी गई, अफराद दिए गए और जो कुछ भी दिया गया है, वो उसके पास उखरिजत लिन्नास की मकसदियत के लिए अमानत, दावत के लिए दी गई। तो उस दीन में जो अल्लाह ने तय किया है दावत को मकसदिया, हमें हम बंदे हैं, हम बंदे हैं, बंदे हैं, इसमें हमारा ईमान है, मा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, और मुसलमान फरमा बरदारी बंदे हैं, इकरारी गुलाम है, काफिर और मुशरिक भी बंदे हैं लेकिन वो बागी गुलाम है, हम इकरारी गुलाम है, वफादार गुलाम है, हमने जिस बात का जो है वादा भी किया है, दावा किया, अल्लाह हम कबूल करते हैं, इकरार करते हैं, हम बंदे बस्तों को यहाँ भेजा है और हमें इस पर भी यकीन है कि हमें फिर वापस अल्लाह के यहाँ लौट कर जाना है। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, तुम सब ये सब के सब हर कदम हमारी तरफ आ रहा है, हमारे जिम्मे हिसाब। तो जिस काम के लिए गुलाम को भेजा है आका ने, हिसाब किस चीज का होगा? जो ड्यूटी दी गई थी उसका हिसाब होगा, जो ड्यूटी जिम्मेदारी दी गई थी उसका हिसाब होगा, जो मनसबी जिम्मेदारी दी गई थी पहले उसका हिसाब होगा। तो ये हमारी मनसबी जिम्मेदारी है। गुलाम को आका ने भेजा कि जाओ भाई तुम्हें हम तो खास नवाजते हैं और राशन पानी की तकसीम पूरे अवाम में तुम्हारे जिम्मे करते हैं, जाओ ले जाओ ये खाना पानी और दवाएं तकसीम करना। अब वो लेकर चले, खाना पानी और दवाएं तो छोड़ दी, देखा कि बादशाह का बेटा जो है वो सो रहा है, लेटा हुआ है, उसके पाँव दबाने लगे, उसके सर में तेल, मेरे बादशाह के शहजादा है, तेल लगाने लगे।
फिर देखा कि रात तूफान आया था, बादशाह सलामत के जूते तो बड़े गंदे हो रहे हैं, टोपी उतार के जूते साफ करने लगे। फिर सोचा महल में बहुत ही गंदगी हो रही है, चलो सफाई कर दें, झाड़ू से नहीं दाढ़ी से और पलकों से साफ करने लगे। मेरे आका का है फरमा बरदारी, आजी इनकसारी में मोहब्बत में। फिर फुलवारियों में पानी देने लगा, और इस दौरान वो लोग जिनका राशन पानी था वो मर गए, वो और बीमार हो गए। तो अगर आप जज होंगे तो ऐसे गुलाम को इनाम देंगे क्या करेंगे, सजा देंगे? अगर हम में से कोई जज हो हमारे सामने ये अदालत में मुकदमा आए तो इनको अवार्ड दिया जाएगा, ऐसे गुलाम को सजा दी जाएगी। और कहा तो था सबको बांट देना और अपने भाई भतीजों में बांटा है, अपने खास खास रिश्तेदारों में ताल्लुक वालों में बांटा है, तो फिर तो और भी ज्यादा जुर्म। उख्रिजत लिन्नास, दिया था यह दीन पूरी दुनिया इंसानियत तक पहुंचाने के, और किस खास तबके में कुछ खास लोगों में काम करके सोचा देखे हो गया। तुम हमें इस काम के लिए भेजा और इसके न पहुंचाने की वजह से भी सूरत हाल जबकि ये हो कि दुनिया में मेरे बुजुर्गों हम इस साथ की इस दावत से गफलत और दावत की अहमियत और दावत की इसके सिलसिले में जो हमारे जिम्मे अल्लाह ताला ने हक दिया है इसकी हक तलफी की के मुजिर असरात को समझते नहीं संजीदगी से कि दुनिया में 1,54,000 लोग दुनिया में रोजाना मरते हैं, 24 घंटे में 1,54,000 उन 1,54,000 में से 1,24,000 कुफ्र और शिर्क पर मरते हैं रोज। 1,24,000 कुफ्र, हर सेकंड में 7-7.5 सेकंड का एक जुमला होता है, इतनी देर में 15 लोग झुलस गए, 15 लोग झुलस गए। और किस आग में झुलस गए? हमेशा यहीं से जलाए जाते हैं हमारे यहाँ, तो हमारे यहाँ 1/4 दुनिया के मधु हमारे तकरीबन हमारे मुल्क में है, वो तो यहीं बेदर्दी के साथ जलाए जाते हैं। 1,24,000 लोग, आप जरा सोचे। और इन 1,24,000 कल से आज तक मरने वालों में, बुजुर्गों में बहुत यकीन के साथ ये बात कह रहा हूं, मरने वालों को सर्वे कर लिए, अपने गिर्द नवा के लोगों को देख लीजिए, उनमें से किसी के ख्वाब में भी किसी मुसलमान ने ये बात नहीं कही कि कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु व मन यब्तगी गैर अल-इस्लाम दीन, उन्हें पता ही नहीं। वो तो अपने धर्म कहते हैं, मुसलमानों के लिए मुसलमान धर्म और हिंदुओं के लिए हिंदू धर्म। लंबी उम्र में जो मरते हैं तो उनकी शादियों की तरह बराते निकालते हैं क्या, नहीं देखते हैं? और मैंने कितने खाद देखे हैं, मैंने कहा स्वर्गवास हो गया हमारे दादी जी का, हमारे पिताजी का, इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे भोज में शरीक हों। ये देख कितने खत आए हमारे पास आते हैं। अभी तीन हफ्ते पहले मैं पांडुचेरी में था, तो दोपहर को खाना खाने के बाद बैठे हुए थे तो अचानक एक धमाके की आवाज आई, खिड़कियां हिल गई। तो अब आज के जमाने में जरा खिड़कियां इस तरह हो तो आदमी घबरा तो जाता ही है, तो मुझे तबीयत को एकदम, हम सब लोग उछल गए। तो मेजबान ने खिड़की से झांक कर देखा, हंसकर कहने लगे मौलाना साहब घबराइए नहीं, बारात निकल रही है। तो उसके बाद वो धमाके होने शुरू हुए, आतिशबाजी, बहुत देर तक कान पड़ी, आवाज नहीं हुई। फिर बाजे दरबाजे बैंड दरबैंड, आधे घंटे तक जो मौजू हमने बात कर रहे थे आपस में वो बीच में यानी सुना नहीं सका मैं अपनी बात। तो मैंने कहा कि वो कहने लगे कि बारात जो है बारात निकल रही है। अच्छा, हम लोग उतरे, थोड़ी देर बाद एयरपोर्ट जाना था, तो गाड़ी से उतरकर हम एयरपोर्ट जा रहे थे तो हमने देखा मेरे बुजुर्गों 2 किलोमीटर तक पूरी सड़क फूलों से ढकी हुई थी, गुलाब की पत्तियां और गेंदे की पत्तियां ट्रकों में लाई गई थी और वो बरसाई जा रही थी। तो मैंने कहा कि किसी बड़े रईस के बेटे की बारात गई है शायद, देखा सड़कों पर पड़ा हुआ था फूल। तो लोगों ने बताया कि नहीं, रईस के बेटे की शादी नहीं, यहाँ के एक ताजिर है, उनकी दादी की अर्थी निकली। मेरे बुजुर्गों दादी कहाँ गई? आप में से जरा पर आप किसी को शक है कहाँ गई वो दादी? यहीं से जलाई गई और जलने के बाद हमेशा की आग में जल गई, उस हाथ से कदोचार हो गई जिससे बड़ा कोई हादसा नहीं। वो समय रहे स्वर्गवास हो गया। अब वो दादी उस ताजिर की दादी थी, मेरी आपकी भी कुछ थी। कुरान ने कहा या अय्युहन्ना, पूरी दुनिया के इंसानों से 3 रिश्ते बताते अल्लाह, बताते हैं अल्लाह से बताया किसका सच्चा, या अय्युहन्ना उसके रसूल बताते हैं, या अय्युहन्ना इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करि व उन्सा, ए लोगो तुम सब एक माँ बाप की औलाद। अजीब नफ्सियाती जरा इंसान की नेचर का ख्याल करते हुए अल्लाह ने यह बात कही है कि सोतेली माँ की औलाद से इंसान की निगाह फिरी हुई होती है, इसलिए फरमाया माँ भी एक बाप भी एक, सगे माँ बाप के बहन भाई हो तुम लोग सब, सारी दुनिया के लोग हकीकी मान जाए अल्लाह बता रहे हैं। रिश्ता भाई साहब को भाई साहब किस लिए कहते हैं? अम्मा जी ने बताया भाई साहब, बचपन में मदरसे में से या स्कूल में से भाग गया था बच्चा, अब बहुत दिन तक तलाश किया, मायूस हो गए, किसी बड़े ताजिर के शहर में किसी के पास चला गया, वो लावलत था, सोचा गरीब का बच्चा है चलो पाल लेते हैं, शान से पाला, उसका जहन बनाया, स्कूल में दाखिल हो गया।
अब पढ़ाया तालीम, बड़ा इंजीनियर बन गया, बड़ा डॉक्टर बन गया, अमेरिका में मुलाजिम हो गया बहुत बड़ी पोस्ट पर। अम्मा जी भी खुद कहती है मेरा बेटा इतना बड़ा अफसर है, ये नहीं बताती कि भाग के गया था, क्योंकि जब औहदा मिल जाता है तो सारे ऐब छुप जाते हैं ना। बहन भी कह रही है हमारे भाई साहब इतने बड़े, भाई साहब कब आओगे, भैया भी कह रहा है भाई साहब कब आओगे। हाँ भाई मुझे मेरी अम्मा से बहुत दिल याद आ रहा है, अम्मा से मिलने को जी चाह रहा है, आऊंगा आऊंगा। अचानक एक दिन घर पहुंचे तो अम्मा जी एक अजनबी आदमी से लिपट रही हैं, रो रही हैं, उसे चिमट रही हैं, चूम रही हैं। अम्मा जी आप तो इतना पर्दा करती थी, बिल्कुल अजनबी आदमी को घर में घुसा लिया आपने और ऐसे चूम चूम रही हैं उसको, रो रही हैं। बेटा ये अजनबी नहीं तुम्हारे भाई साहब हैं। अच्छा भाई साहब, तो बहन भी रोने लगी चिमट के, भाई साहब इतने दिन हो गए, इतने दिन हो गए, भाई साहब भाई साहब भाई साहब। अम्मा जी कहें तो भाई साहब, और अल्लाह जी बताए तो गैर कौम। अल्लाह जी का बताया ज्यादा सच्चा, अम्मा जी का बताया ज्यादा सच्चा। अमन अजदक में अल्लाह अदीजा, अमन अजदक में अल्लाह अकीला। वो जो थी सारी दुनिया के लोग मेरे और आपके नबी के, नबी की उम्मत ही। बोलिया योन्नाज इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, ए नबी ऐलान कर दिए तुम इंसानो पूरी दुनिया के लिए मैं अल्लाह का रसूल बनाकर, तुम सबकी तरफ रसूल बनाकर, कयामत तक आने वाला हर मर्द औरत बच्चा बड़ा मेरे और आपके नबी का उम्मती है, और सारी दुनिया के लोग मेरे और आपके रब के बंदे हैं। तो कितने लोग, 1,24,000 उस हादसे से दो चार हैं जिससे बड़ा कोई हादसा नहीं। मोटरसाइकिल पे कोई नौजवान जा रहा हो और अचानक एक्सीडेंट हो जाए यहां सामने, और वो जो है पेट्रोल में आग लग जाए, जल जाए, झुलस जाए, तो पूरे शहर में हाहाकार मच जाएंगे, सारे अखबारों में कल को फोटो आएगा एक आदमी जल गया। 100% भी जल जाए तो हमने बचते हुए देखे हैं, ईमान पर मरा तो जन्नत तो है बात की, ऐसा हादसा नहीं है ये इतना बड़ा, इतना कुफ्र शिर्क पर मरने वाले का हादसा। और वो जल जल गया था, बाप गया हॉस्पिटल में मेरे बच्चे को, अचानक फोन गया कैसे ऐसे हो गया, तो घबराए हुए गए वहां, देखा तो तिलमिला गया बाप, कहाँ जल गया मेरा बच्चा, वहां जल गया मदरसे के बाबा उसके दरवाजे पर था, तो वहां कोई था ही नहीं इंसान मेरे बच्चे को बचाने वाला और आग बुझाने वाला, यानी कोई नहीं थे। एक बहुत बड़े हजरत खड़े हुए थे वहां पर, उनके इतने मुरीद हैं वो शेखुल मशाइख, फलाए फलाए, तो उन्होंने कुछ चीखा चिल्लाया भी नहीं, कि नहीं चीखा चिल्लाया कुछ भी नहीं, खामोश। उन्होंने कुछ मिट्टी भी नहीं डाली, कुछ पानी भी नहीं डाला, कि नहीं डाला, कुछ अपना रुमाल भी नहीं ढका कि आग कम हो जाती, कि नहीं। तो आप उस शख्स को हजरत कह रहे हो, उस दरिंदे को, कि मेरा बच्चा जलता रहा, वो देखता रहा, हालांकि उससे कोई, और अगर फायर ब्रिगेड ऑफिस के सामने जल जाए, फायर ब्रिगेड का जो दफ्तर है उसके सामने कोई जल जाए, तो फिर हुकूमत ऐसे फायर ब्रिगेड अफसरों को अवार्ड देगी या फांसी देगी, प्रेसिडेंट अवार्ड दिए जाएंगे, फांसी फांसी दी जाए तो कम है मेरे पास। हमें अल्लाह खत्म नबूवत के बाद इसी काम के लिए भेजा है कि हम अपनी बिजात बार आग से बचाने की कोशिश करें। हमने पहुंचा दिया होता, हक अदा कर दिया होता, समझा दिया होता, अपनी बिजात भर कोशिश कर ली होती, हिदायत हम देने वाले नहीं है, तो बिलाशुबा हम माजूर थे, कह सकते थे अल्लाह हमने तो कोशिश की, वो खुद ही ऐसा था। हमने नहीं पहुंचाया तो 1,24,000 को हमने जलाया, कितना बड़ा अलमिया है, कितने लोग जल जाते, कितने चले जाते हैं रोजाना, 1,24,000 कितना बड़ा, आप जरा सोचिए। और हमें इस काम के लिए भेजा है, इसी के लिए अवार्ड दिया है, हमें ये मंसब दिया, खैर उम्मत की सरदारी। अमीर मोमिनीन हज़रत उमर इब्न खत्ताब का मशहूर इरशाद है कि तुम्हारी सरदारी शर्तों के साथ मशरूत है, ये शर्त पूरी करो खलीजत लिन्नास तामरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर की, तो सरदारी मिलेगी। ऐसे नहीं है सरदारी, ये सरदारी इसी जिम्मेदारी की वजह से थी, फायर ब्रिगेड को जो इतने कानून जो है वो बाई तरफ ट्रैफिक रूल की पाबंदी नहीं और ये तमाम दिए जाते हैं इतनी चीजों की माफी, इस वजह से वो एक अहम काम के लिए उन्हें जो है मनसब सौंपा गया। तो मेरे बुजुर्गों सूरत आलिया, इस दावत जब हम देखते हैं अपने इस जमाने में, तो दावत को अव्वलियत सानवियत तो नहीं, सालसियत भी नहीं हमें दिखाई देती, और हम कहते हैं कि हम दीन को उसी तरह मानना चाहते हैं जिस तरह अल्लाह ने, बल्कि सूरत हाल यह है कि जरा कोई दावत की आवाज वो की जाती है तो अजनबी सी बात लगती है। बाद लोग कहते हैं फोबिया हो गया, बाद लोग कहते हैं मीनिया हो गया। एक बड़े आलिम दीन हैदराबाद के रहने वाले, उन्होंने 2-3 किताबें आई दावत पर, बहुत बहुत ही प्यारी जबान लिखने वाले हैं कि आदमी किताब लेता है तो हर एक पढ़ ही लेता है, बहुत मस्त मस्त सोच है। लेकिन उनके बारे में मैंने कई जिम्मेदार उलमा से कहा कि उनको तो मीनिया हो गया है दावत का, फोबिया हो गया। मैंने कहा फोबिया हो गया, कभी कहते हैं हम लोगों से भी कम साबका पड़ता है, बाद लोग कहते हैं, मैं कहा हो गया तो मुबारक है। बाद ऐसे लोग नहीं, ये दुआ से हम इतने दूर है
कि हमारे बाद लोग बाद जो दावत की सोच रखने वाले हैं उनको भी ये गुलू सा लगता है जो दावत की बात की जाती है। मेरे साथ मैंने अक्सर कई दफ़ा जिक्र किया हज़रत तारिक जमील साहब दुनिया के कितने बड़े दाई हैं और अल्लाह ताला ने उनसे कितना काम लिया है। वहाँ जो है हरमैन शरीफैन में हज में हमारे साथ थे चंद साल पहले, अक्सर रहना होता है लेकिन 3-4 साल पहले की बात है कि मीना में बिल्कुल जो है कैंप बिल्कुल बराबर में था। मैंने आवाज़ सुनी कि तकरीर आजी, मैंने कहा हो यहीं पर है मौलाना। हम लोग वहाँ से आए थे जो है जमराज से कंकर मारकर, तो मैंने कहा वो खेमे का वो पीछे से खुलवाया, जिम्मेदार थे एक उनसे कहकर जुनेद जमशेद का वो था, तो उनसे कहकर हम लोग गए। मौलाना ने तकरीर फरमाई, उसके बाद दुआ की और दुआ का अल्लाह ने ऐसा सलीका और ऐसा दिया है कि जैसे अभी रहमत उतरवा लेंगे नीचे जमकर। अल्लाह बस आज तो हमें मुतमईन कर दीजिए कि आपने हमें कबूल कर लिया है। अल्लाह बस हमें कह दीजिए, आप हमारे दिल में कह दीजिए, हमारे अंदर बैठा दीजिए बात, इस तरह दुआ मांग। लेकिन जब वो दावत आया उन पर जो हमारे मधु भाई हैं, हमारे खूनी रिश्ते के भाई हैं, हमारे नबी के उम्मती, वो लोग जिनकी जिम्मेदारी जो हमारे मरीज हैं और हम उनके तबीब हैं, ये दावत और मधु का रिश्ता, तबीब और मरीज का रिश्ता है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को जंगगाह नहीं बनाया, ये बनाया, ये जो है अस्पताल बनाया, शिफा खाना बनाया, इंसान के बनाने के लिए भेजा। पूरी दुनिया से हमारा तबीब और मरीज का रिश्ता है। इस अस्पताल इंसानियत का अलमिया है कि तबीब और मरीज के दरमियान बाहम एतमाद बदजनी पैदा हो गई। मरीज तो अपने आप को तबीब को कहता है ये दहशत गर्द है, ये गंदे हैं, ये तशद्दुद पसंद है, जाहिल है, फला है, और तबीब अपने मरीज को कहता है ये गैर कौम है, हरीफ है, दुश्मन है, साजिशी है, हमारे मुखालिफ है। अगर मरीज अपने तबीब से बदजन होता है तो कोई ऐसी बात नहीं कि इसलिए मरीज की राय भी मरीज होती है, मरीज पागल भी हो सकता है, मरीज शिद्दत दर्द में तबीब को काट भी लिया करता है, उसको उल्टी दस्त हो रहे हैं तो उसके कपड़ों को भी खराब कर देता है, कर सकता है। और जब तबीब इलाज न कर रहा हो मरीज का तो मरीज और मरीज के घर वालों का इश्तियाल और हैजान, और मरीज के घर वाले मर रहे हैं, मरीज मर रहा हो तो मरीज के घर वालों का गुस्सा और हैजान बिल्कुल बरहक है। लेकिन तबीब के लिए गुंजाइश नहीं कि अपने मरीज को हरीफ और फरीक समझे। हरीफ फरीक साजिशी समझेगा तो हरगिज इलाज नहीं करेगा, वो तो जहर देगा उसे। तो उन्होंने दुआ करनी शुरू की, अल्लाह अगर इनके लिए हिदायत आपने लिख दी है तो ठीक है, अल्लाह हिदायत दे दीजिए सरसरी तौर पर, अगर हिदायत नहीं दी है तो अल्लाह बस इनको सफाई हस्ती से मिटा दिए, इनकी गर्दन में लोहा बहुत मजबूत हो गया है, इन्होंने वो जो हमारा है मिजाज बहुत, और बस वो जितनी कैफियत उस वक्त तारी नहीं हुई जितनी अब हुई सामीन पर, दो आमीन कहने वालों पर, सबका हाल था। बहुत देर तक दुआ मांगते रहे तो मुझे ज़रा ख्याल हुआ कि दावत की तरह मुतवज्जे भी हैं और फिर ये ज़रा इस तरह की बात। तो मैंने उस वक्त मैंने कहा कि हज़रत वो मशवरा करने के लिए आप फरमा रहे थे सिंध में काम शुरू किया, कि हाँ ठीक है ज़रूर मुझे मिलना है। शिफ्टिंग टूर था, मक्का मौजूदा तय हो गई बात, वहाँ पहली एक मीटिंग हुई तो मैंने कुछ हमारे साथी चले गए तो आमने सामने तकरीर सुनी नहीं थी, मैंने कहा कुछ फरमा दीजिए, तो वो अखलाक पर उन्होंने तकरीर फरमाई, कुछ चीज़ें कहीं हो जो इसी ज़िम्न की थी बाद में, तो मुझे उनके सिलसिले में बर्दाश्त करनी थी। दूसरे रोज़ फिर तय हुआ कि फिर मुलाकात हो जाए, तो मुझे भी जाना था एक जगह प्रोग्राम में, तो वो अगले रोज़ हो गए। मैंने कहा कि हज़रत मैं उनसे ये हज़रत मुफ्ती सईद के कई बातें कहीं, मैंने कहा आप जिस तरह खिताब फरमा रहे थे उससे ऐसा लग रहा था कि जैसे वो अल्लाह का कानून तो यह है कि अल्लाह की रहमत मजलूम की तरफ और गजब जालिम की तरफ आता है, ये अल्लाह का कानून। तो अब जो है दुनिया के हालात हम जब देखते हैं तो सारे मसाइल जहां मुश्किलें हैं मुसलमानों पर और इज्तमाही हलाकतें बिल इज्मा उलमा के आजाद समझी होती हैं, कहीं पर कोई हादसा हो बड़ा उसमें जो है देखा जाता है। आश्रम में उस जमाने में प्रतापगढ़ में एक आश्रम में भगदड़ मची थी, एक आश्रम में, तो उसमें मरने वाले 84 लोगों में से 42 मुसलमान थे। तो वो एक जनाजे से आ रहे थे, वो भगदड़ मची तो वो पिस गए उसमें, मुसलमान जनाजे से आ रहे थे वो भगदड़ मची तो उसमें पिस गए। मैंने कहा जहां देखी ये बात है, इससे मालूम होता है कि जुल्म वो जो है अल्लाह की रहमत उनकी तरफ और गजब हमारी तरफ मुतवज्जे है। तो अल्लाह का कानून तो नाफिज अपने निज़ाम के मुताबिक होता है, हमारी कहीं कमी है उसमें। मैंने कहा कि जो कुछ हमें वो नुकसान पहुंचा रहे हैं वो दुनियावी नुकसान पहुंचा रहे हैं, जो उसके बदले में आखरवी अजर मिल रहा है उसकी तफसीलात बयान करने का वो नहीं है, और जो हम पहुंचा रहे हैं उनको कि उनका हक दावत का नहीं पहुंचा रहे, वो हमेशा हमेशा की दोजख का ईंधन बन रहे हैं इतनी बड़ी तादाद में। तो जाहिर है कि जालिम हम हैं,
बड़े आखरत के, अगर आखरत मकसूद है और वहां का नफा नफा वहां का नुकसान नुकसान है, तो हम ज्यादा उनको अजियत पहुंचा रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं, और उनकी जो तकलीफें हैं वो हमारे लिए एक तरह से नफे का जरिया बन रही, तो इससे होता है। कुछ और बात कहने लगा तो कहने लगे, हजरत देखिए हजरत फरमाने लगे कि ये इस्लाम मजहब एतदाल है, दावत की अहमियत सरा को पर, लेकिन गुलू नहीं होना चाहिए। ये बात उन्होंने फरमाई मेरे, जब जरा ज्यादा मैंने दावत के मौजू पर बात की तो मैंने कहा कि हजरत हर गाली अपने आप को एतदाल पर समझता है, जो हद से गुजर जाने वाला अगर ये समझेगा हद से गुजर रहा हूं तो हद से गुजरेगा, क्यों समझता है मैं सही हूं। जब ही किसी काम को करेगा आदमी, जब ये समझेगा कि मैं हक पर हूं और सही काम कर रहा हूं, जब वो ये समझेगा मैं बिगड़ रहा हूं या गलत तरीके पर हूं, तो करेगा नहीं, तो फिर कोई पैमाना होना चाहिए एतदाल का। उनका इसमें पैमाना क्या होगा? उनका पैमाना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। मैंने कहा जब आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के दरवाजे पर हम लोग हाजिर होते हैं तो वहां हम देखते हैं कि आप हर खैर के काम में सबकत रखने वाले हैं। नमाज का हाल ये कि नमाजों पर नमाजें पढ़ते थे, पांव पर फर्म आ जाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, बड़े बड़े जरी और बहादुर साहबी आपकी इख्तदा करने की नियत करते थे। आप एक रकत में पढ़ी सूरह बकर पढ़ी, फिर सूरह आले इमरान, फिर सूरह निसा तरतील के साथ और बार बार तकरार के बाद तो रुकू किया और अपनी नमाज पूरी करके आ गए, हिम्मत नहीं कर सके इख्तदा। तो इसे नमाज का जुनून ही कह सकते हैं। रोजों पर रोजे, रोजे पर रोजे, बीच में अफ्तार भी नहीं फरमाते थे बाद, तो रोजों का जुनून ही कह सकते हैं। सखावत का यह हाल कि सब कुछ दे देते थे और यहूदियों तक से कर्ज लेकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबका खैरात करते थे, तो इसे सखावत का जुनून ही कह सकते हैं। अखलाक का तो हाल ये था, हर गाली देने वाले को दुआएं देना, हर बुराई करने वाले के साथ अच्छा सलूक करना, कूड़ा फेंकने वालों की खबरगिरी करना, इसे अखलाक का जुनून ही कह सकते हैं। लेकिन जब हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को कुरान के तनाजुर में देखते हैं, जो आपकी तहरीरी कान खुलुकु अल कुरान, तो कुरान मजीद में 9 जगह मजनू का लफ्ज आया, 7 जगह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया, वयकूलूना इन्नहु लमजनून, उमा साहिबकुम मजनून, आपके साहब मजनू नहीं है, ये मजनू कहने हैं, मजनू है नहीं है, आपकी खैरखाई में दीवारे बन रही है, मतलब उसका दिफा किया है, लेकिन मजनू कहा गया आपको। तो वहां जो है 9 के 9 जगह ना नमाज के जुनून का जिक्र है, ना रोजे के जुनून का जिक्र है, ना जो है वो सखावत के जुनून का जिक्र है, ना अखलाक के जुनून का जिक्र, 100% दावत के जुनून का जिक्र। कैसे ये लोग दोजख से बच जाएं? इसका मतलब ये है कि एतदाल ये ठहरा कि हर काम खैर के काम में बढ़ते हुए दावत का जुनून तारी हो। मौलाना को खास शौक दिया अल्लाह ताला ने कुरान मजीद से, फर्स्ट में आ गए, उठ के बेड से बैठे हुए थे, फौरन उठकर आए, पेशानी को बोसा दिया, मुंह को बोसा दिया, क्या खूबसूरत इस्तदलाल है, क्या खूबसूरत इस्तदलाल, बहुत दुआएं भी दी। अगले रोज शाम के वक्त में फोन आया, मुझे चला आया था थोड़ी देर बात करके, तो शाम को फोन आया, आज तो आपने आवाज भी नहीं सुनाई, सारे दिन आपको याद कर रहा हूँ, कोई सूरत जियारत की हो सकती है, कहीं आ जाओ जाओ। मैंने कहा नहीं भाई, हरम में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। तो ये मैं याद कर रहा था कि जब हम देखते हैं इस्लाम उस दीन को कुरान और सीरत के तनाजुर में जो अल्लाह का पसंदीदा है, उसमें दावत को अव्वलियत, दावत की मरकजियत, दावत की मकसदियत, दावत की मजनूनियत पाई जाती है। हज़रत मुजद्दिद अलसानी रहमतुल्लाह अलैह ने बारह अपने मक्तूबात में एक हदीस पाक नकल की है, ला युमिनादुक हत्ता युकालु इन्नहु लमजनून, कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं कहला जा सकता जब तक कि लोग कहने लगे ये तो दीवाना हो गया है। तो दीवाना उस माना में दीवाना जिस माना में नबी दीवाने कहलाए, मजनू कहलाए, कहते थे लोग उनको, वो मजनूनियत तारी हो जाए। और जब देखते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 128 आयतों में आपके उस जुनून, बेताबी, बे दर्द, तकलीफ को कुरान ने महफूज किया है, ला लगा वाख नफ्स का लाइकुन मोमिनी, नबी अपनी जान को हलाक कर देंगे इस गम में कि ये लोग ईमान ले आए, कैसी बेताबी, कैसी बेचैनी। आप फरमाते हैं कि तो एक अलाव जला हुआ है, तुम्हारी मेरी मिसाल यह है कि तुम परवानों की तरह उसमें गिरे जा रहे हो, मैं कंवरे पकड़ पकड़ कर निकालना। साहबा फरमाते हैं कि आप हमारी मजलिस में तशरीफ फरमा होते और आप हमारी दिलजोई के लिए कभी मुस्कुराते या कभी हल्की फुल्की हंसी भी फरमाते थे, हम में से हर एक देखने वाला ये पहचान लेता था कि आपका जाहिर हंस रहा है, आपका बातिन नहीं हंस रहा, आपके दिल पर एक गम बैठा हुआ है जो आपको हंसने दे, वो सिर्फ यही गम था, ये गम, वो जो जेन्युइन असल दीन है, जो असल दीन है अल्लाह का मुंतखब पसंदीदा दीन जो चला है। देखिए जाहिलियत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मैं जाहिलियत को अपने कदमों के नीचे रौंदने के लिए आया हूँ। वो जाहिलियत जिसको अल्लाह के नबी कदमों के नीचे रौंदने के लिए आए, उसकी तारीफ उलमा ने ये लिखी है
कि जिस माशरे और निजाम की असास बाप दादों से चली हुई आई हुई रस्मों रिवाज पर हो उसको जाहिलियत कहते हैं, और जिस माशरे और जिस निजाम की असास अल्लाह के भेजे हुए वही और उसके नबी के बनाए हुए बताए हुए तरीक पर हो उसको दीन कहते हैं। तो बाप दादों से चले हुए चीज को दीन नहीं कहते जैसा चला रहा है बाप दादों से, बल्कि वो जो अल्लाह ने और अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के अमल से और अल्लाह के भेजे हुए कुरान की वही से जो तय किए गए वो दीन है अल्लाह का पसंदीदा मुंतक वरदीत लकुल इस्लाम दीन वो है। उस दीन में दावत को अवलियत, दावत की मरकजियत, दावत की मकसदियत, दावत की मजनूनियत मिलती। जब तक ये मकाम दावत को नहीं होगा जो अल्लाह ने अपने मुंतखब तदरीज और तरतीब में तय किया है उस उसको हम बदल रहे हैं। अगर हम अवलियत के बजाय सानवियत सालिसियत पर ला रहे हैं, ये सूरत हाल है, बल्कि सूरत हाल तो यह है, मैं अभी बता रहा हूं दोपहर भी एक जगह जाना हुआ मेरा, जाकर मैंने हमने अब दावत इस्लाम नंबर और मकान हमारे यहाँ से वहां नामा निकलता है उसका एक दावत इस्लाम नंबर छापा, तो मुख्तलिफ दारुल इफ्ता में जो यहाँ मुल्क के दारुल इफ्ता है मशहूर दारुल इफ्ता उसमें एक दफ्ता भेजा गया गैर मुस्लिमों में दावत के बारे में क्या इसकी फिकी हैसियत वाज फरमाए। सारे मशहूर दारुल इफ्ता ने फर्ज किफाया लिखा, बाद लोगों ने कहा फर्ज ऐन बकदर इस्तदाद। हज़रत थानवी नवरल्लाह का मसलक यही है जैसे हज और ज़कात, वो जो है हज और ज़कात है कि जिसके पास है वो जितना बसात है वो करेगा। तो फर्ज किफाया किसे जो है आमतौर पर यह गलत फहमी पाई जाती है, हम चलो फर्ज किफाया मानने वाले लोग भी बस कहते हैं भाई कुछ लोग तो कर रहे हैं। हज़रत मुफ्ती अतीक बस्तवी साहब ने बड़ी प्यारी बात कही है मुतकद्दमीन मुताखरीन के अकवाल नकल करके कि फर्ज किफाया की बात आती है तो हम सोचते हैं नमाज़े जनाजा, दो तीन आदमियों ने नमाज जनाजा पढ़ ली तो सबके जिम्मे से फर्ज हो गया भाई कोई बात नहीं, जिसने नहीं पढ़ी ना कोई बुरा समझता है ना कुछ करता है। असल में फर्ज किफाया में अमल की तकमील मकसूद है, अमल मुकम्मल हो जाए तो दो आदमी कर लेंगे तो सारी उम्मत गुनाह से बच जाएगी, अमल मुकम्मल ना हो और उसमें अफराद की जरूरत पेश आ रही हो तो जो लोग नहीं करेंगे वो तारीख फरीजा होंगे। तो दावत की तकमील फर्ज किफाया है मुकम्मल हो जाना, और दावत की तकमील यह है इस अमल की कि इत्माम में हुज्जत हो जाए। मेरे हजरत वाला फरमाया करते थे कि इत्माम में हुज्जत यह है कि सारे मधु गैर मुस्लिम भाई बहन हमारे सब ये समझ लें कि इस्लाम ही मदार निजात और मजहब हक है, और हजरत फरमाते ये भी समझ लें कि ये पहुंचाने वाला मेरी खैरखाई में मुझे पहुंचा रहा है। आखिरी दर्जे के भूखे प्यासे को आप 3 लाख रुपए देंगे, अजनबी आदमी है आप, तो हाथ लगाते हुए डरेगा पता नहीं किसी स्कैंडल में ना छपा रहा हो, कहीं कैमरा ना लगा हो, मुझे किसी और उसमें ना लगाता हो, डरेगा नहीं, ये खैरखाही पर एतमाद होगा तभी वो आपकी चीज को कबूल करेगा। दोनों चीजें, जब तक ये इत्माम हुज्जत नहीं होगा उस वक्त तक जो लोग कर रहे हैं वो फर्ज किफाया के तर्क के मुजरिम नहीं है, जो लोग नहीं कर रहे हैं वो सब तर्क। तो खैर ये मैंने इस ज़िम्न में जिक्र किया कि फर्ज किफाया उन्होंने लिखा है, मैं चला आया तो एक बार जो है वहाँ बड़े हमारे इलाके के जो है आलिम दीन थे मुफ्ती, वो तशरीफ ले गए मेरे जाने के बाद, किसी ने कहा कि वही वो जो है फ़र्ज किफाया की बात इसी में जिक्र किया कि वो आपके यहाँ से भी आया था या कुछ किया होगा, तो वो कहने लगे ये बात गलत कहता है, फर्जियत तो साकित होकर जहूर हो गया, सबको मालूम है दुनिया में जो चीज़ें हैं नेट पर आ गया, ये आ गया, वो आ गया, वो आ गया, कितना हमने जिसे जहूर कहते हैं मेरे बुजुर्गों दोस्तों, हम लोग इतने 1000 साल से इस मुल्क में रह रहे हैं, हर वक्त माइक में अजान कह रहे हैं कि खुले आम हमें इजाजत है और हम समझते हैं सूरत हाल है, लेकिन ज्यादातर गैर मुस्लिम भाई जब अल्लाह अकबर की आवाज आती है तो वो ये समझते हैं कि ये दुआ मांगते हैं कि अल्लाह अकबर फिर हो, यानी इस्लामी राज हो, अकबर जैसा बादशाह अकबर अजीम फिर हो, ये समझते हैं ज्यादातर। सिर्फ अजान जिसको हम कहते हैं वो तो उसके माना नहीं पहुंचे, ऐसी ऐसी मजाक खेज बातें बताते हैं वो, हैरत होती है बिल्कुल। यानी मुझसे कहने लगे जिसको हम कह रहे हैं कि इत्माम में हुज्जत हो गया, एक दफा मैं रमजान मुबारक में हजरत मौलाना की खिदमत में जा रहा था, ट्रेन में बैठे हुए थे तो कुछ जो है वो कोई रैली वैली थी लखनऊ में, तो कुछ नेता लोग बैठे सवार हुए खद्दर के कपड़े वगैरह पहन रखे थे होते, तो आपस में बैठ गए रलमल के बातें चीतें होने लगी, हमने रोजा अफतारा तो वो समझ गए रोजा है, रोजे के बाद नमाज पढ़ी हम खाना खाने लगे, कहने लगे मौलाना साहब रमजान चल रहे हैं बहुत अच्छा लगता है बड़ी रौनक है, मैंने कहा आइए खाना खाइए, हाँ जी मैं तो जरूर खाऊंगा खाना। तो वो मैंने गोश्त था पहले मुझे मैंने तकल्लुफन पूछा था कि गैर मुस्लिम है कहाँ खाएगा गोश्त, हमारे इलाके में बहुत ही जरा आमतौर पर नहीं खाते गैर मुस्लिम गोश्त, तो कहने लगे जी हाँ खाऊंगा, तो उसने अपना नाश्तेदान निकाला और अपनी सब्जी मेरी प्लेट में गोश्त के डाल ली,
मेरे साथ प्लेट में खाना खाया, फिर वो और लोगों ने भी औरों ने भी अपनी अपनी प्लेटों में खाना खाया, खाना खा के बैठ गए तो कहने मौलाना साहब रमजान चल रहे हैं, बहुत ही मजा आता है, बहुत रौनक होती है हमारे गांव में, अब जी चाहता है पूरे साल रमजान रहे, बड़े अच्छे लगता है, चहल पहल मस्जिदें भरी हुई और इतना अच्छा लगता है, बहुत अच्छा। तो मैंने कहा अच्छा, तो वो पूछने लगा अपने एक साथी से जो वकील थे, ये भी वकील था दूसरे भी वकील थे, वकील एडवोकेट था ये बाकायदा, और एक नेता था जो दुनिया को देखे हुए था, और नेता था तो सब मजहब के लोगों की कुछ ना कुछ बातों को जानता होगा जाहिर है। तो कहने लगा भाई वकील साहब आपको मालूम है ये रोजे क्यों रखे जाते हैं मुसलमानों में? कि नहीं जैसे हमारे भरत ऐसे इनके रोजे, कि ये तो ये कोई बात हुई तुम्हारे गांव में मुसलमान नहीं रहते क्या, कि तुम उनके साथ भाई बंदी कैसे करोगे जब तुम रोजे नमाज को भी नहीं उनके जानते। बहुत उसे बुरा बुरा कहने लगा। दूसरे अपने साथी से पूछा, शोर मच गया, तो और दूसरे केबिन के लोग भी आ गए, सारी बातें सब किसी को तुम्हें मालूम नहीं। मैंने कहा वकील साहब मुझे मालूम, देख मैं फिर बाद में तारुफ हो गया था, तो वकील साहब आपको तो मालूम होगा रोजे क्यों रखे। जी हाँ मुझे तो मालूम है, मैं तो आधा मुसलमान हूँ। मैंने कहा आधा तो मुसलमान होना नहीं चाहिए, मुसलमान तो पूरा ही होना चाहिए, कि सारी हर खैर के काम को तस्लीम कर लेना अल्लाह की फरमा बरदारी, आधा इधर आधा उधर तो कुछ नहीं है। लेकिन क्या कहते हैं, कहने असल में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं भी कह रहा था वो, कि पत्नी एक मरतबा मदीने से भाग गई थी नाऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, और वो चली गई तो किसी बात पर नाराज हो गई थी और वहां से चली गई थी। अब वो लोग ढूंढ रहे थे आपके असहाबा, सहाबा को भी असहाबा मतलब किसी दर्जे में वो इतना माकिफ था कि वो असहाबा कह रहा कि वो आपके असहाबा निकल गए, खाना नहीं पक्का पूरे मदीने में, सारे दिन ढूंढ पड़ती रही, रोते रहे लोग, तलाश करते रहे तो नहीं मिली, फिर दूसरे दिन नहीं मिली, फिर तीसरे दिन नहीं मिली, फिर एक महीने के बाद एक पहाड़ के पीछे मिली, तो लोग उनको लेकर आए, वहाँ मदीने में खुशियाँ हुई और मीठी सवैयाँ पक्की। तो उस सोग में तो ये मुसलमान रोजे रखते हैं और उस खुशी में ईद मनाते हैं। मेरे बुजुर्ग जो कह रहा है कि आधा PhD हूँ मैं इस्लाम पर, यूँ समझ रहा था वही कह रहा था, उस तक हमने कितना बड़ा जुर्म है हमारा कि जो इतना करीब हो साथ खाना खा रहा हो और दूसरे को जो कर रहा हो उसको भी ये मालूम आता है, और हम कहते हैं जहूर हो गया ये हो गया। तो मैं मुफ्ती साहब एक हमारे दोस्त हैं, उनका फोन आया कि यहाँ पर ऐसे ऐसे हुई और तकरीर में उन्होंने बात कही, कुछ एक और बात पे भी कही, तो मैंने कहा ये बात सही है, चलिए फर्जियत खत्म हो गई है, मगर हुरमत तो नाजिल नहीं हुई कहीं, कहीं वही आई हो अब नहीं वही आई हो कि दावत हराम हो गई है। मुफ्ती साहब से ये पूछिए, रद्द करना तो मतलब इसको बुरा कहना ना, मुस्ताब की भी तो तरकीब दे सकते हैं, चलिए फर्ज नहीं है तो ये बात इस दर्जे हम लोगों के यहाँ ये बात दावत, मैं इस दिन में कह रहा हूँ कि उस दावत को जब हम खैरुल कुरून में देते हैं तो दावत की अव्वलियत, दावत की मरकजियत, दावत की मकसदियत, दावत की मजनूनियत पाई जाती है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा, और हर चीज में, कारोबार में, अपनी आमदनी में, अपने खर्च में, अपने औकात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक को पढ़ेंगे, आपके गम में, आपके आंसुओं में, आपकी दुआओं में, आपकी सांसों में, आपकी धड़कनों में, आपकी आमदनी में, आपके औकात में, आपकी सांस तगो दो में दावत को अव्वलियत मिले, कहीं कहीं किसी भी दूसरी चीज को इसके दावत पर तरजीह नहीं दिखाई देगी। आप ऐसे ही साहब है कि हर घर वहां, हर घर वहां दारे इदारे अरकम दारे अबू अय्यूब का जिक्र होता है, इसलिए कि वो पहले हैं, वरना हर घर दारे अरकम दारे अबू अय्यूब, वहां रहने वाले बच्चे मर्द औरत सबके जहनों में यह था कि हमें इस्लाम को दुनिया में फैलाना है और सबको बचाना है, तो इंसानियत की खैर खाई। जब वहां रोशनी जलती थी और रोशनी फैलाने का मकसद समझते थे तो फिर अंधेरे आकर वहां पर रोशनी बन जाया करते थे। हजरत उमर इब्न खत्ताब मक्का के चरी तरीन बहादुर आदमी है, नंगी तलवार लेकर निकले हैं और मक्का में मिठाइयां तकसीम होने के इंतजाम हो रहा है कि उमर चले हैं तो अब तो मसला हल हो ही जाएगा रोज रोज की। हजरत उमर भी ने भी यही कहा कि रोज रोज की चिख चिख से आजिज हो गया, हर वक्त झगड़ा रहता है, मक्के का माहौल खराब हो रहा है, बस आज मैं सफाई हस्ती से मिटा देता हूँ। यूरीदून अलीफ़ुनूरल्लाह बेअफ़वाहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून, वहां से तो फैसला होना था। अब यहाँ पहुंचे दारे अरकम, चूंकि वहां मकसद ये था तो दरवाजे पर पहुंचते पहुंचते कातिल रसूल बनने के बजाय गुलाम रसूल बन गए। लोकान अबादी नबी लकान उमर, अंधेरों में अगर ताकत होती तो अंधेरे मगलूब कर देते, अंधेरों में जाल हक वजा कल बातिल इन्नल बातिल काना ज़ौका। ये जो हम डर रहे हैं अंधेरों से, डर रहे और अंधेरे अंधेरे करने से काम नहीं होगा, ये बातिल फैल रहा है, इसका इलाज ही नहीं है।
एक लाख साल तक कहते रहिए कुफ्र फैल रहा है, शिर्क फैल रहा है, अंधेरे इतने बुरे, इतने खतरनाक है, इन फितनों से सबको होशियार कर दो, बाखबर कर दो, कादियानियत यूं है, फला यूं है, फला यूं है, अंधेरे अंधेरे चीखने से आज तक कभी कायनात में अंधेरे खत्म नहीं हुए। रोशनी वालों को रोशनी जलानी पड़ेगी तो अंधेरे दूर होंगे। उसके लिए हमें रोशनी वाला बनाया है अल्लाह ताला। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें इंसान इस काम के लिए भेजा गया। मेरे बुजुर्गो देख कितनी बड़ी, कैसा जुल्म है, कैसी इंसानियत है। मैं अर्ज किया करता हूँ, मेरे साथ वाकया पेश आया, उस वक्त से कभी कभी आता है जहन में। मलावी में मैं सफर कर रहा था, दावती सफर पर गया, तो वहाँ देखा कि हम लोग एक मौलाना के इंतजार में खड़े हुए थे। तो मलावी के वो लोग बहुत जमाने तक महकूम रहे हैं, अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं, तो बहुत ही एहसास कम तरीन काले ईसाइयों में बहुत ही आजीन कसारी पाई जाते। आप जरा सा कुछ भीख दे देंगे तो तीन दफा झुक कर वो आपसे एहसान मानेगा, तीन दफा झुके, एक दफा झुकेगा, फिर झुकेगा, फिर तीसरी दफा झुक कर शुक्रिया अदा करेगा। तो हक की कबूलियत में सबसे बड़ी चीज है किब्र होता है, हमेशा देखेंगे उनमें तकब्बुर नाम की कोई चीज नहीं, बिल्कुल बहुत ही आजीन कसारी है, सादी जिंदगी गुजारते हैं, बिल्कुल सादा लो सादा तबीयत। तो खाना बनाते हैं, क्या बनाते हैं, आटा, चावल का आटा पकाकर नमक में, और वो आटा सा होता है वो किसी ट्रे वगैरह में निकाल लिया, फिर दोनों हाथों से लड्डू बना बना कर ऐसे चटनी अचार कुछ सब्जी हो तो साथ में खा लिया, नहीं ऐसे खा लेते हैं बेचारे। मजदूरों को देखा सड़क पर उसमें बैठे हुए खा रहे, तो खाना बना रहे थे वो अंगीठी पर, कोयले की अंगीठी। जब खाना बन गया तो उन्होंने अध बुझे कोयलों को वहां फेंक दिया सड़क ही पर, बाहर सड़क पर घर था कच्चा पक्का सा, तो वहां डाल दिया। हम लोग गाड़ी लिए इधर से खड़े थे, एक जंगली कुत्ता आया उधर से, वो जंगली कुत्ता आया उधर से जो है, तो वो कुत्ता एक ऐसी चीज होता है, हमारा कुत्ता तो हमारी बस्ती में भी आया, तो हम दूर दूर हर आदमी अपनी जबान में उसको ऐसा रखा है कि वो उसे हर आदमी निकालने की कोशिश करता है, इसलिए भी कि वो अगर उसमें पागलपन के जरासीम है तो जान के लिए खतरा है। फिर नापाक और नजिस है, अगर हम नापाक कहते हैं मुसलमान गैर कोई भी गैर मुस्लिम भी, कुत्ते का झूठा कोई नहीं खाता, अगर वो पानी में खाने में डाल देगा तो वो जाहिर समझिए बहुत दुम हिलाकर पाँव में लिपट जाएगा, वो तो पैरों को नापाक कर देगा कपड़ों को, इसलिए जैसे आएगा दूर दूर तो अपनी जबान में। तो वो काले जिनके घर के सामने वो कुत्ता आया था, उन्होंने उसे दौड़ाया अपनी जबान में, वो कुत्ता दौड़ा इधर हमारी गाड़ी थी, उधर वो लोग बैठे हुए थे, तो बीच में वो अंगारे पड़े हुए थे जो अध बुझे कोयल अंगारे थे, वो अध बुझे कोयलों पर से वो कुत्ता निकला और उसके पाँव उन कोयलों पर पड़े, जो दहके हुए नहीं थे वो बिल्कुल बात थी, आग थी, वो जीर वो था तो उसके नाखून जले। तो मैं चूंकि दावती सफर में था तो मैं सबके चेहरों को देखने लगा, उन कालों के चेहरों को भी देखा मैंने और अपने साथियों के चेहरों को भी देखा, कोई आदमी ऐसा नहीं था जिसकी सीना निकल जाए। एक साहब कहने लगे हमारे साथी थे मौलाना, हाय बेचारा कुत्ता जल गया, यही डाल दिए कोयले, बेचारा हाय बेचारा कुत्ता जल गया। हमारे सामने भी किसी की अगर इस तरह कुत्ता गुजर जाए तो हमारी हाय निकल जाएगी। वो कुत्ता जो जिसके नाखून जल जाए, जिस कुत्ते के वजूद को हम नापसंद करते हैं और अपनी बस्तियों में आते ही दूर दूर करने लगते हैं, उसको हिकारत से देखते हैं, उससे हमारा कोई रिश्ता नहीं है, उसके सिर्फ नाखून जल जाए तो हमारी हाय निकल जाए, वो इंसान, वो माँ, वो बहन, जो मेरी फूफी भी है, खाला भी हो सकती है, भतीजी भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है, वो भाई जो मेरा भाई भी हो सकता है, मेरा भतीजा भी होता है, खाली एक मेरे रब के बंदे, मेरे नबी के उम्मती, क्या हमारे जहनों में उस जंग आवारा कुत्ते के बराबर भी उसकी हैसियत नहीं कि वो हमेशा हमेशा की अड़ती है, कहाँ जा रही है, कहाँ जा रही है, हमेशा की जल रही है, कैसा। और हमारे मकान में एक इंटरव्यू छपा है भाई जो है रईस अहमद का, वो फतेहपुर सीकरी के रहने वाले, आगरा के करीब है, बहुत मशहूर शहर है फतेहपुर सीकरी। घर में सब ऑफिसर हैं, वालिद भी सेक्रेटरी थे, बड़ी पोस्ट पर थे, ये इंटर में फेल होने की वजह से वर्कशॉप कर लिया, कार मैकेनिक बन गए, बहरोड़ में उनका वर्कशॉप। अल्लाह ने उनको उनके भाई को हिदायत दी, आपकी अमानत कहीं से मिल गई और हिदायत दी, जमात में वक्त लगा के जब पहुंचे बहरोड़ तो मालूम हुआ भाई वालिद साहब बहुत सख्त बीमार हैं। चुनाचे वो फौरन ही रात को सफर किया, दो घंटे पहले वालिद साहब का इंतकाल हो गया। दो भाई मुसलमान थे और सब लोग गैर मुस्लिम थे, तो भाइयों ने बहुत खुशामद की कि हमारे पिताजी को यहां मत चलाओ, इनकी समाधि बना दो। हिंदू रीति रिवाज में जब बड़ी उम्र के लोग होते हैं उनको खड़ा करके गाड़ देते हैं, समाधि कहते हैं कि हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक करो लेकिन जलाओ नहीं। बहुत खुशामद की, पंडित जी को बुलाया गया, उन्होंने कहा प्रोटोकॉल के मुताबिक कस्टम यही कहता है कि इनको जलाया जाएगा, अभी इतने ओवर एज नहीं हुए।
तो पहली मर्तबा दोजख की जमात में वक्त लगाया था, फजाइल आमाल पड़ी थी, दोजख की वो कैफिया तो वहाँ की आग का नक्शा, और उसका जमान में था, आखरत मरने के बाद की जिंदगी को योनी में आना नहीं समझ रहे थे, समझ रहे थे कि जिंदगी शुरू होने वाली है, एहसास था। तो उनके सामने उनके वालिद को चलाया गया, और जलाने का कैसा दर्दनाक मंजर होता है, जब वो मुर्दा बैठने लगता है तो लाठियों से सीधा किया जाता है, मार मार कर सर फोड़ा जाता है भेजा जलाने के लिए, वो खुद ऐसा सफा का अंदाज है जलने का, आग खुद कैसी सफा की है, और फिर उसमें जलाने का अंदाज कितना सफा खाना है, और कैसा वहशियाना और कैसा बेहयाई का भी है, आदमी नंगा भी हो, लड़कियां औरतें भी नंगी हो जाती हैं, और दो लोग इसको एहसास भी करते हैं। तो वो फिर मैंने उन्हें जरा तुके मुझे अंदाजा था कि उसकी तबीयत पर बहुत असर है, मैंने बुलाया मिलने के लिए, फिर सोचा कि मकान के लिए इंटरव्यू भी ले लिया जाए। तो मस्जिद खलीलुल्लाह में वहाँ दिल्ली में वो बैठे हुए थे, जब वो बातें सुना रहे थे अपने वालिद की, तो उनका हाल ऐसा तड़पा देने वाला था, कई दफ़ा इश्किया बन गई उनकी, एक दफ़ा चीखें लग गई, महल्ले के लोग इकट्ठे हो गए, वो कह रहे थे अहमद भाई मेरा वो वालिद जो मेरा बुखार इतना मुझसे शफकत करता था, इतनी मोहब्बत करता था कि मेरा बुखार देखकर तड़प जाता था, कितनी कई दफ़ा मुझे याद है, हमारे गाँव हमारे अजीज़ों में एक साहब बुखार मर दिमाग के बुखार में मर गए थे, तो मुझसे बहुत मोहब्बत थी, उन्हें छोटा बेटा था, मैं चूंकि फेल हो गया था कई दफ़ा, और सब तो सरकारी मुलाजिम थे, तो मुझसे मोहब्बत ज़्यादा करते थे वालिद, बूढ़े नाकारा औलाद से वालदे ज़रा हमदर्दी ज़्यादा हो जाया करती है, ये भी होता है। तो मुझे कई दफ़ा याद है कि मुझे बुखार हुआ, वो जल्दी से मोहब्बत से प्याला खुद ही लेकर आए किचन से भर के पानी, और जेब से रुमाल निकाला, कोई कपड़े का इंतज़ार भी नहीं, कहीं तेर ना हो जाए, और बुखार जल्दी भिगो भिगो कर मेरे माथे पर रखते रहे, रोते रहे, मेरे बच्चे का बुखार दिमाग को चढ़ जाएगा, जल्दी बुला लाओ डॉक्टर को, जल्दी बुला लाओ डॉक्टर को, और रोने लगते थे। वो मेरा मुशफिक वालिद जो मेरा बुखार देखकर रोने लगता था, मुझे एक एक लफ्ज़ पढ़ाने के लिए, वो एक एक लफ्ज़ याद कराने के लिए, मेरा फ्यूचर बनाने के लिए, बारह बारह बजे एक एक बजे अपना बुखार अपनी तकलीफ छोड़कर मुझे मेरे पेपर की तैयारी कराता था। आखिरी दर्जे मुझसे मोहब्बत रखने वाला मेरा बाप, वो जो मेरे बुखार बर्दाश्त नहीं कर सकता था, मेरे सामने मेरे दुश्मनों ने नहीं, मेरे भाइयों ने उसे जला दिया। जलते जलते जब उसका सर जलने से रह गया, तो मेरे दुश्मनों की तरह उसका सर मेरे सामने फोड़ा, मैं देखता रहा। मैं वो बाप जिसके 80% दोस्त मुसलमान, वो बाप जिसने 50% खाने मुस्लिम दोस्तों के साथ किला खाए, उसे बिरयानी खाना सिखा दिया, गोश्तखोर बना दिया उसे राजपूत हिंदू को, लेकिन इसकी फिक्र नहीं की उन्होंने, उससे उसके फोन से बड़ी बड़ी सिफारिशें कराते रहे, बड़े बड़े मतलब सीधे करते रहे। मैं उन बेईमानों को कैसे मोमिन कह दूं, मैं उन जालिमों को कैसे मुस्लिम कह दूं जो उसके साथ रहते रहे, उसकी इसकी फिक्र नहीं की कि वो दोजख में चला जाएगा मेरा बाप, लाडला बाप। तो वो अहमद समझाने लगे उन्हें, कहने लगे अहमद भाई मैं किसी नाविल की बात नहीं सुना रहा हूँ, मैं किसी टीवी सीरियल का किस्सा नहीं सुना रहा हूँ, किसी झूठे अफसाने की बात नहीं कह रहा हूँ, मैंने अपनी आंखों से अपने लाडले बाप को जलते हुए देखा। आप सोचे किसी टीवी सीरियल को देखकर आदमी का क्या हाल हो जाता है, कभी खाना नहीं खाता भाई, बहुत दर्द, बाद अफसानों पर लिखा रहता है कि भाई ये दिल के मरीज इसको ना पढ़े, कई दफा कोई नावल पढ़कर आदमी कई हफ्तों तक उसका तबीयत उदास हो जाए, हालांकि मालूम है 100% फर्जी सीन है, और इसमें जर्रा बराबर शक नहीं है, बिल्कुल 100% हकीकी आग में जा रहा है। तो क्या हम इस इंसान की जिसको इतने रिश्ते अल्लाह ने बताए हैं हमारे, कुत्ते के बराबर भी अहमियत नहीं समझते? चलिए वो चीज़ें जो फर्जियत और इस्लाम की वो जो अहमियत और दावत की अव्वलियत मरकजियत मजनूनियत जो ज़रूरी है हमें उस इस्लाम के खैर के लिए, ये ना भी हो तो बहसियत इंसान हम पर क्या फरीज़ा होता है? जब कुत्ते को देख कर हाय निकल जाती है तो क्या हम अपने सामने कुफ्र और शिर्क में जो है रहने वाले लोगों की फिक्र ना करें, जबकि ये जिम्मेदारी हमें दी गई, इसी के लिए भेजा गया हमें, इसी के लिए सरदारी हमें दी गई है, फिर हम उन्हें करें? मेरे दोस्तों कैसी कैसा ये ईमान, ईमानदारी, ईमानदार तो उसको कहते हैं हक अदा करने वाले को, और बेईमान कहते हैं हक मारने वाले को। 10 रुपए का बेईमानी करने वाला छोटा बेईमान कहलाता है, 100 रुपए का बेईमानी करने वाला उससे बड़ा बेईमान कहलाता है, 1000 रुपए का बेईमानी करने वाला उससे बड़ा बेईमान कहलाता है। ईमान का बेईमानी करने वाला, दीन का बेईमाना करने वाला, ये दीन हमारे पास अमानत है पहुंचाने के लिए। अल्लाह के नबी ने फरमा इन्नमाना कासिम वल्लाह होती, वो नबी जो हमारे लिए आइडियल है, फत्तबिउनी, इनकी पैरवी हमें अल्लाह के यहाँ मकबूलियत के लिए जरूरी है, जिनको उस्वा लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर, आखिरत में अल्लाह के हुजूर अपनी दीन को मकबूल महबूब बनाना है, तो रसूलुल्लाह की जिंदगी आइडियल नमूना है। आपने फरमा इन्नमाना कासिम,
इनमा ना खाजिन नहीं फरमाया, मैं खजानची हूं। कैशियर की जिम्मेदारी है माल की हिफाजत करना, हिसाब रखना, और जो वाउचर चेक आ जाए उसको दे देना। और कासिम की जिम्मेदारी बांट देना, सब कुछ बांट देना, सबको बांट देना। तो नबी ये कासिम के पैरों उम्मत है, उस काम के लिए भेजा गया है। इसलिए कहा या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ए रसूल पहुंचाइए। बल्लिग के मतलब है पहुंचाने का हक अदा कर दिया, आखिरी उरूज पर पहुंचा दीजिए। बुलू उस मकाम को कहते हैं जहां से उरूज ज़वाल शुरू होता है, तरज़ुल शुरू होता है, पहुंचाओ दीजिए वहां तक, पहुंचाने का हक अदा कर दीजिए। जो आप कौन क्या पहुंचा दी, अल्लाह ने जो दिया है बांटने के लिए आपको, उसको बांट दीजिए जिनको बांटने के लिए दिया है। कुछ रह जाए ऐसा ना हो, कुछ लोग रह जाए ऐसा ना हो। अगर ऐसा हुआ कुछ लोग रह गए जिनको बांटना था और कुछ रह गया जो बांटना था, वही लम तफल फमा बल्लगता रिसालत, तो आप शान रिसालत का हक नहीं अदा कर पाएंगे। उस नबी कासिम के कासिम उम्मती हैं, हमारी जिम्मेदारी है इसको बांटना, इसी के लिए हमें दुनिया में भेजा और बर्पा किया गया। ये हमारा पेशा, ये हमारा मशगला है मेरे दोस्तों। पेशा कोई होता है, खानदानी कार है ये, सूरत हाल पेशा खानदानी होता है। तो नन्हे मुन्ने बच्चे माँ की गोद में बहुत कुछ सीख कर आया करते हैं। बढ़ई का बच्चा छोटा सा जरा पाँव चलने लगता है तो छोटा मोटा गडूलना और गाड़ी बना लेता है। जो चीज़ें बहुत से लोग बहुत दिनों में सीखते हैं वो जो है उसे सीख लेता है। खानदानी पेशा जो होता है, अगर जिल्लत की अलामत भी हो तो छुटा ही नहीं छुटता मेरे दोस्तों। ये रखा है फकीर बाज कौम है जो मांगने का काम करने लगते हैं। कई दफा मैंने देखा चौराहे पर बच्चे मांग रहे हैं, तबीयत को ख्याल हुआ है कि मुसलमानों के बच्चे हैं, मांगना नहीं चाहिए ना। उसको पकड़ा, बेटा तुम चलो अपने अब्बा के पास ले चलो, उसे गाड़ी में बारी खिलाएंगे, चलो पैसे भी देंगे, कुछ पैसे भी दे दिए उसे लेकर चले। अब्बा से कहा इसको कपड़े भी पहनाएंगे, इसको पढ़ाएंगे, अला तालीम दिलाएंगे और फिर सऊदी अरब में नौकरी लगाएंगे, ये लालच लगा दिया। उसने कहा कि ठीक है, एक दो दिन रहा फिर चला गया, फिर मांगने लगा। नट जो है तमाशा करते हैं, पट्टा और वादी वादी ये ऐसा, और जिल्लत मांगने का पेशा है लेकिन छुटा। हमारे कुछ साथी काम कर रहे हैं वादू ऐसे कौम पर, वादी है वो है, तो इतनी जूझ रहे हैं वो, छोड़ने नहीं छोड़ रहे। ये सोच है खानदानी पेशा जो जिल्लत की अलावा समझा जाता है, छुटाए नहीं छुटता। और वो खानदानी पेशा, वो मशगला हमारा जो इज्जत की अलामत और जमानत है, वो हमसे कराई नहीं करा जा रहा। हमें लग रहा है ये तो जुनून तारी हो गया, फोबिया हो गया, ये सूरत हाल है। ये असल में पत्ते धोने से काम नहीं चलता मेरे बुजुर्गों। असल चीज ये है कि हम रोशनी फैलाएं, अंधेरे अंधेरे करने से काम चलने वाला नहीं है, जड़ को सींचने से काम चलेगा। ये इर्तदाद और ये जो सब कुछ है, इसका इलाज ये है कि ऑफेंस किया जाए। इस्लाम मिजाज इकदाम का मिजाज है, और जो जो दिफा में रहता है वो आधी जंग तो हारे हुए होता है। दिफा करने जो दूसरे की डीमें खेलता है वही अपना गोल बचाता है, ये दुनिया का कायदा है। जो दिफा में रहता है उसे ऑफेंस का मुकाबला, इकदाम का मुकाबला बड़ा मुश्किल होता है, और इकदाम करने वाले को दिफा का मुकाबला होता है, मुकाबला भी आसान होता है। इस मुकाबले में जो मुसलसल हार रहे हैं हम दिफाई पोजिशन में जाके हार रहे हैं। हमें इकदाम ऑफेंस करना था, दाई बनाया गया था, एक्शन का मतलब है, रिएक्शन का मतलब नहीं इस्लाम। हमें पहुंचाना था हर जगह पर, हम सानवी दर्जे में खड़े दिखाई देते हैं, हर जगह पर सानवी दर्जे में खड़े दिफा। ये ताकि दावती कोशिशें भी हमारी दिफाई अंदाज की होती है, गलत फहमी है कैसी दूर की जाए, ये किया जाए वो किया जाए, उमन हमने देखा है दिफाई पोजिशन में खड़े रहते हैं। वहां अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक सेमिनार हुआ, तो ये जो हमीदुल अंसारी साहब उस जमाने में वीसी थे, ये इनकी सदारत में था, मुझे मेहमान खसूसी के तौर पर बुलाया गया था। जंग आज़ादी में मुसलमानों का रोल या हिस्सा, तो लोगों ने तकरीरें की, कई लोग थे, सदर इनकी जो है सदारती तकरीर पहले हो गई थी, मुझे आखिरी बात करनी थी। आखिर में आए, मैंने कहा भाई मुझे इस उनवान से इत्तफाक नहीं, माफ़ कीजिए, इसमें जो है वो अब जो है एहसास से कमतरी की बू आ रही है, और दिफाही पोजिशन में खड़े दिखाई देते हैं मुसलमान। हम मुसलमान हैं, इस्लाम का मिजाज ऑफेंस का है, दिफा का नहीं है, इकदाम इकदाम है मिजाज हमारा, दिफा में नहीं। और अगर आपको इससे इत्तफाक नहीं है, मेरी बात बुरी लग रही है, तो ये तो आपकी गलती है कि गांव के आदमी को आपने मेहमान खसूसी क्यों बुलाया एक तालीमी इदारे में। और अगर ये बात है तो मेरी मोटी अकल है, जो मैं सोचता हूँ मैं आपको बताता हूँ, शायद आप भी वो करें। तो मैंने कलम निकाला जेब से, प्रोफेसर बैठे हुए थे, प्रोफेसर यासीन मजहर साहब मुझसे कलम छीन लें, तो फिक्र मुझे तड़प होगी या इन्हें फिक्र होगी,
मुझे होगी ना कि मैं अपना कलम वापस लूं, बहुत कोशिश करूंगा प्रोफेसर साहब मेरा कलम दे दिए, मेरा कलम है, मुझे लिखना है, ये करना है। जब मुझसे नहीं लिया जाएगा तो मैं इनसे कहूंगा भाई साहब आप जरा मेरा कलम दिलवा लो। यही तो होगा, हिंदुस्तान में 1000 साल तकरीबन मुसलमानों ने हुकूमत की, 1000 साल। अब वो जो है इस्लाम का कानून ही है कि कहीं हुकूमत करते हैं मुसलमान और उस पर कब्जा कर ले तो दिफाई जिहाद फर्ज। इस उसूल के जाते के मुताबिक हज़रत शाह अब्दुल अजीज साहब नवरल्लाह मरकदू ने अकबर आबादी मस्जिद, जिसका आजकल कजिया चल रहा है, वो जिसको उसमें बैठकर अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया 1857 से 73 साल पहले। किसी गैर मुस्लिम हिंदू ईसाई मुल्क के किसी रहने वाले जैनी के ख्वाब में, सिख के ख्वाब में भी जंग आजादी का तस्वुर नहीं हुआ था, जब की बात। उससे मुतासिर हुए सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने फौज तैयार की और मुख्तलिफ बादशाहों और राजाओं को खत लिख के सामान बेचने वाले हमारे मुल्क पर काबिज हो गए हैं, इनको इकट्ठा करके निकालें, फिर बाद में तय करेंगे कि राज कैसे करेंगे। लोगों ने उम्मीद दिलाई कि चलिए चलिए आप चलें, हम मदद करेंगे। सैयद साहब इंतजार करके चले गए, जिहाद शुरू किया, वहाँ से एक मरकजियत कायम की। और लेकिन उनको अल्लाह की मोहब्बत और आखरत की तलब, वो जो है उसे गालिब मगलूब किया, और ज़ाहरी तौर पर वो आज़ादी तक वो नतीजा खेज नहीं पहुँचे। तो बाद में शेख वली मोहम्मद साहब ने एक और फिर दूसरी जमात तैयार की, फिर जंग किया, वो भी अपने जो है जाम शहादत उनको बहुत ज़्यादा उस उन पर गलबा हो गया और वो पहुँच गए। उसके बाद उनके मानने वाले लोगों ने उनके उनकी तहरीक को आगे बढ़ाने वाले हजरत जो है मौलाना कासिम ननौतवी, हजरत हाजी इमदादुल्ला वाजिर मक्की, हाफिज जामी शहीद वगैरह ने शामली के मैदान में अंग्रेजों से जिहाद किया। और उस जिहाद में भी ये आखरत का जो वो था अल्लाह शौक लिखा और अल्लाह से मोहब्बत और शौक शहादत गालिब आ गया। फिर हजरत शेख हिंद रहमतुल्लाह अलैह को ख्याल ही आया कि ज़ाहरी असबाब की अहमियत भी है, तो हम जब तक इन अक्सरियत को शामिल नहीं करेंगे तब तक ये जंग हम शायद यहाँ ज़ाहरी असबाब में जीत नहीं सकते, सिर्फ के मुसलमानों पर तो अल्लाह की मोहब्बत का और शौक शहादत का गलबा ये हमेशा वो आता रहेगा, इसलिए इनको जो ये दुनियादार लोग हैं जिन्हें इसी दुनिया में चाहिए कामयाबी, उनको भी साथ में लें। तो खिलाफत तहरीक करके गांधी जी को हिंदुओं में से उठाया, उनको बापू बनाया। 100% उसके शवाहिद हैं कि गांधी जी का न सियासत से कोई दिलचस्पी थी, न किसी तहरीक से कोई दिलचस्पी थी, उन्हें तसव्वुर भी नहीं था इससे पहले। हजरत शेख वली रहमतुल्लाह अलैह ने उनको गांधी जी बनाया, फिर वो तहरीक शुरू हुई, जंग हो गई। तो इसमें जो असल जंग जो है मुसलमानों की जंग है, गैर मुस्लिमों का हिस्सा। डॉक्टर अमरीश शर्मा ने लिखा है कि जंग आज़ादी में मुसलमानों की शहादत 2/3 हुई है और गैर मुस्लिमों की शहादत 1/3 हुई है, जबकि तादाद में वो 3/4 थे उस वक्त, ये 2/3 थे। तो ये जंग आज़ादी मुसलमानों की जंग है, उनवान ये होना चाहिए था जंग आज़ादी में गैर मुस्लिमों का हिस्सा ये होना चाहिए था। ये जो हम कहते हैं हमारा भी मुल्क है, ये नहीं, हमारा ही मुल्क है, तुम्हारा भी मुल्क है, ये होना चाहिए। ये दावत को छोड़ देने की वजह से हमारी फिक्र दिफाई बन गई, मेरे इकदामी सोच खत्म हो गई है हमारी, हमारी 100% दिफाई, सारे एजाज से कम तरीके दिफा की, हम ऐसे नहीं है, हम दहशतगर्द नहीं है, हम ये नहीं है, हम वो नहीं है, इसी पर दावती कोशिशें भी गलत फहमियां कैसे दूर की जाए। ये अगर उस खैर वो वहां ये था 100% इकदाम था, किसी से एजाज से कम तरीके कुछ था ही नहीं। बिल्कुल रबी इब्न आबिस रुस्तम के दरबार में एक खच्चर पर सवार होकर चले गए, जाकर बैठ गए, लोगों ने कहा भी कि मैं बुलाया हुआ आया हूँ, और वो उससे जो है गांव तकिए से बांध के बैठ गए, क्यों आए हो, न मरूबियत थी न ऐसा से कम तरी थी, रुस्तम अब ये एक मामूली सिपाही मादी एतवार से क्यों आए हो, कि हम आए नहीं, अपनी शान बताई किस बड़े की तरफ से आए, अल्लाह अल्लाह ने भेजा लिनुखरिजा मनशाबादी, हथियार लेकर गए थे तलवार, जंग में भी हर चीज में दावत को इसी तरह अव्वलियत और मकसदियत हासिल, तलवार लेकर गए थे खैरखाई के लिए, अल्लाह हमारे वास्ते से जिसको चाहे बंदों की गुलामी से निकाल कर एक अल्लाह की बंदगी का ताज उसको पहनाए। लोग कैद करने आते हैं, गुलाम करने आते हैं, हम तुम्हें गुलामी से निकालने के लिए आए, तुम्हारे खैरखा बनकर आए। दुनिया इलासा आती है, लोग जेलों में बंद करने आते हैं, कैदी बनाकर गिरफ्तार करते हैं, तरह तरह की जो है कैसी कैसी जेलें अजियतनाक बनाते हैं, हम तुम्हें दुनिया की तंगी से उसकी वसत की तरफ निकाले। अमीन जौरी लदियान इलाम, लोग फौजे लाके आते हैं कत्ल करने, लाशों के पुश्ते करने, अपने बदला लेने, इंतकाम लेने और खून की नदियां बहाने,
हम तुम्हें मजाहिब के जुल्म से निकाल कर इस्लाम के इंसाफ की तरफ ले। जंग हो, तालीम हो, हर चीज, सोच हो, फिक्र हो, दुआ हो, उसमें दावत को अव्वलियत, दावत की मकसदियत, दावत की मरकजियत, दावत की मजनूनियत मिलेगी उस जमाने में जिसको खैरुल कुरून कहा गया। अगर हम ये चाहते हैं, इमाम मालिक का मशहूर इरशाद है, इस उम्मत के बाद वाले उसी राह पर चलकर फलाया हो सकते हैं जिस पर चलकर पहलों ने फला पाई। अगर हम चाहते हैं 100% 1400 साल पहले इस उम्मत की तमाम खैर का अलावा है, मैंने 26 किस्तों मजमून लिखा है, मर्ज की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, कि इस उम्मत के तमाम इंफरादी, इज्तमाई, सियासी, तालीमी, इक्तसादी, रूहानी तमाम मसाइल का अल्लाह ने दावत सुन्नत की तबाह और सुन्नत की पैरवी में दावत की अव्वलियत और मकसदियत में रखा। दूसरे दरवाजों से मसलों को हल करने की कोशिश करते हैं। मैं आज दोपहर भी ये बात कह रहा था कि जब कुरान और सुन्नत के खिलाफ और खैरुल कुरून के उस माहौल से हटकर अपने मसाइल को हल करने के लिए जाते हैं तो वसाइल लेकर जाते हैं, मसाइल पैदा करके आते हैं। और जब हम कुरान और सुन्नत के हवाले सही जेन्युइन 114 साल पहले उस ओरिजिनल माहौल, ओरिजिनल दीन, उसी कुरान और सुन्नत के हवाले से 100% उसी तरह आखिरी दर्जे की हसासियत, ये बात जरूर है मेरे बुजुर्गों, जितने ये मुहर्रफ दीन है, ये जो शक्ल है शिर्क और कुफ्र, बातिल नजरियात या मजाहिब है, ये इस्लाम की मुहर्रफ शक्ल है। हर नबी एक ही लेके हवाफा सब दीन की शक्ल है, ये बिगड़ गए इस वजह से वो हसासियत खत्म हो गई, तरतीब तदरीज हर चीज उसी तरह नहीं ली जैसे उनके नबी ने बताई थी, उससे जरा सा हटे बस निकल गए इधर। अगर हम चाहते हैं उसी तरह तो वो उसी तरह 100%। और जब हम उस कुरान और सुन्नत के दरवाजे पर जाकर उस सीरत के रोशनी में मसाइल को हल करते हैं तो मसाइल लेकर जाते हैं, वसाइल लेकर आते हैं। इसलिए जरूरी है कि हम लोग, हम सोच और इतनी हसासियत आनी चाहिए हमारे अंदर। इसके लिए कुरान का मुताला करना पड़ेगा, सीरत पाक का मुताला करना पड़ेगा और फिर हमें 100% मिजाज, सोच, तरतीब, तदरीज, मकसदियत, अव्वलियत, मरकजियत, मजनूनियत सब चीजों में उसी खैरुल कुरून के माहौल को में जाना पड़ेगा तो उसी तरह फतुहात के फैसले होंगे। एक साल में फतुहात का औसत, जो एक तारीख जुग्राफिया निगार की किताब में मैंने पढ़ा, रोजा यौम 50 साल की फतुहात का यौमिया औसत 378 मुरब्बा मील है, रोजाना 378 मुरब्बा मील। जरा सोचिए रात को लेट कर क्या थे हम, क्या हो गए, क्यों थे, क्यों हो गए 50 साल, 365 दिन होते हैं एक साल में, 378 मुरब्बा मील रोजाना इस्लामी ममलिकत में जय जमीन वसत पसी होती चली गई। अल्लाह ताला हमें सही नए, सही जौक, सही शऊर के साथ मुसलमान बनाए, अपने मुंतखब और पसंदीदा तदरीज और तरतीब के साथ उस दीन को उसी नए मनहज के तौर पर 14 साल पहले मनहज पर मानने की तौफीक नसीब फरमाए। खुदा का।